Who is covering the event? रयान एंड रुद्राक्ष। ओके, आर दे हियर? Yeah, we are here. Okay, please make sure that you cover the event properly. Yeah, Okay. sure. Hello everyone. Thank you so much for joining. Anuj Bhaiya will be joining at 5. So please try to maintain decorum. And Paramita, it's not just for BSc students, not just for college students or school students, everyone is welcome. So that's to answer your query. So please maintain the decorum throughout the meeting. Anuj Bhaiya will be joining soon. Thanks guys. Okay, so we have our moderators and panelists to ask questions to the speaker. So if you have any question, you can put it in the Google form. Yeah, I'll just put the Google form in the chat box, so you can put in your questions there. And if you have any other questions, you can directly put it in the chat also. I'll just put the Google form link. Good afternoon, sir. Hello, hello everyone. Awaaz aa rahi hai meri? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Hello, once again. मुझे लग रहा है हेलो भैया कि ये वाला माइक जो मैंने लगा रखा है इस माइक की वजह से मुझे आवाज आएगी आप लोगों को ये माइक वाला अब ये भी रिलैक्स है क्या अब कोई बोलने का ट्राई करो अब मुझे आवाज आ रही है ग्रेट हेलो अब ठीक है तो यार इस सेशन को हम कैसा रखते हैं ना मैं सोच रहा हूँ कि वन आवर लॉन्ग सेशन रखते हैं ये वाला और अपने अपने स्पीकर्स बंद कर लो ठीक है स्पीकर नहीं माइक बंद कर लो ठीक है उल्टा मत करना कर लोग उल्टा बहुत कर रहे हैं
So actually one of the first years has prepared a small introduction for you to welcome you. So if she can go ahead before that, if that's sure. fine with you. Yeah, okay. Yeah. Sure. Tina, go ahead. Okay. So good afternoon to all present here today. The BSc Program Society, St. Stephen's College, works diligently towards infusing in today's youth a genuine enthusiasm and curiosity for the world of science. It gives me immense pleasure to welcome Mr. Anish Kumar Sharma. He completed his Bachelor of Technology in Information Technology from Netaji Subhash Institute of Technology, Delhi, and is currently working for Amazon. He is a YouTuber with a whopping 80k plus subscribers and 13.9k plus followers on Instagram. A very warm welcome to the event. Let's have a great time together as we dive into the journey of Anish Bhaiya on how it started, how it's still going. Also, we would love to have each one of you back for our future events. Before we start, please maintain decorum during the course of the event. Please keep your mics muted throughout the event. Kindly take note to not interrupt the guests. Any concerns can be shared with us, the organizing committee, via chat or text. And also, we will be having a Pixel Science competition wherein you can send us a snap of a phenomenon. The deadline for the same is 23rd. Do try your hand and thank you. Sir, you can go ahead now. Yeah, thanks, Tina. Okay, to start, karte hain. Okay, so hamare paas 117 log jod chuke hain, so we can start. तो ये वाला 1 hour long session रखते हैं जिसके अंदर 45 minutes तक मैं बात कर रहा हूँगा, then 15 minutes हम रखते हैं Q&A के लिए, ठीक है? Last वाले Q&A के लिए रखते हैं, great? Okay, और अगर किसको बहुत ही urgent question आ रहा है ना, तो chat में लिख देना, अगर मुझे लगेगा कि थोड़ा सा relevant है इस time पे ले उठा लेना चाहिए, तो I'll pick it up. Cool. तो स्टार्ट करते हैं. आप लोग, I hope आप में से काफी सारे लोग कॉलेज स्टूडेंट्स ही होंगे, और जब कॉलेज स्टूडेंट्स होते हैं, हम जब कॉलेज में जा रहे होते हैं, तो उससे पहले का ये सीन रहता है कि हम कॉलेज में जा रहे होते हैं, हमारे काफी सारे ड्रीम्स लेकर हम जा रहे होते हैं कॉलेज के अंदर, कि ये वाले ड्रीम्स हम फुलफिल कर रहे होंगे. और सेम चीज मेरे साथ भी थी जब मैं कॉलेज में जा रहा था, तो सेम मेरे साथ भी था कि यार गूगल एक कंपनी है, गूगल मुझे क्रैक करनी है. गूगल के बारे में मेरे दिमाग में बिठा दिया गया था काफी पहले से ही, ठीक है? आई थिंक अराउंड में 6th या 7th क्लास में हूँ तभी मुझे पता चला था गूगल के बारे में कि एक बहुत बड़ी कंपनी है और इसके अंदर लाइफ काफी अच्छी होती है. मुझे नहीं पता था सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स क्या होते हैं, ठीक है? मुझे नहीं पता था सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स क्या होते हैं, मुझे ये पता था गूगल बहुत अच्छी कंपनी है, और किसी और कंपनी के बारे में मुझे पता भी नहीं था, ठीक है? कोई और कंपनी, काफी सारी कंपनीज थी, माइक्रोसॉफ्ट की काफी सारी कंपनीज थी, मुझे गूगल के अलावा किसी कंपनी के बारे में नहीं पता था टिल द एज ऑफ 11, ठीक है? 11th क्लास तक मुझे नहीं पता था. आजकल मैं देख रहा हूँ आजकल काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन है, काफी सारे लोगों को काफी सारी चीजें पहले से पता है, सोशल मीडिया की वजह से आपके पास इंटरनेट की एक्सेस है, सबको काफी सारी इन्फॉर्मेशन है. उस टाइम पर मेरे पास इतनी ज्यादा एक्सेस नहीं थी, ठीक है? तो मैंने तो अपना फोन भी, जो मैंने पहला फोन लिया था वो कॉलेज में एंटर करने के बाद पहला फोन लिया था, तो इंटरनेट से एक्सेस थी नहीं ज्यादा. इंटरनेट से एक्सेस तभी होती थी जब आप साइबर कैफे जा रहे होते हो कुछ ना कुछ फॉर्म वगैरह निकालने के लिए, राइट? उस टाइप के टाइम से बात हो रही है. तो हाँ, ये ड्रीम्स थे. और कॉलेज जब मैंने पिक किया था, तो कॉलेज पिक करने के पीछे रीजन भी ये था क्योंकि एनएसआईटी से मैं पढ़ा हूँ, ठीक है? ग्रेजुएशन एनएसआईटी से किया, विच इज नाउ एनएसयूटी. तो वहाँ पिक करने का मेन रीजन एक ये भी था कि वहाँ से उसी ईयर कुछ लोग अराउंड 8 लोग गूगल के अंदर प्लेस हुए थे, और मेरा जो सपना था काफी दिनों से कि गूगल में प्लेस होना है, उस सपने को काफी ज्यादा अलाइन भी हो रहा था वो, ठीक है? तो आई चोज एनएसआईटी. और उसके बाद वहां जाके एक चीज जो मुझे दिखाई देती है वो ये कि गूगल में अब जाए कैसे, ठीक है? कॉलेज पहला स्टेप कि कॉलेज में जाना है, ठीक है? कॉलेज का हर्डल पार हो गया, देन कैसे करके गूगल में जाए, ये वाला एक चीज थी. तो वहां पर जाके देखता हूँ मैं कि आपको गूगल में अगर जाना है तो वो इंटरव्यूज लेते हैं, ठीक है? इंटरव्यूज तो हर कंपनी लेती है, लेकिन वो कुछ कोडिंग रिलेटेड चीजें पूछ रही है, कोडिंग और प्रोग्रामिंग. इन वर्ड से मेरा सामना उस टाइम पे होना स्टार्ट हो गया था कॉलेज में जाने के बाद. और मुझे इतना आइडिया था नहीं, ठीक है? मुझे नहीं पता था कोडिंग और प्रोग्रामिंग क्या चीजें होती हैं, और कॉलेज में घुस गए लेकिन प्रोग्रामिंग के बारे में नॉलेज है नहीं. तो वहां पर जाके मैं देखता हूँ कि आराम से आप क्रैक कर सकते हो, आपके पास 2-3 साल का टाइम होता है, 2-3 साल के अंदर आप इजीली चीजें पढ़ सकते हो जो गूगल आपसे एक्सपेक्ट करता है. और यार होता भी है, देखो आप लोग 11th 12th के अंदर, आप आई होप, मतलब मुझे पता है आप लोग यहाँ पर हो तो काफी ज्यादा अच्छी आपने पढ़ाई की होगी 11th 12th के अंदर, ठीक है? तो 11th 12th के अंदर आप काफी मेहनत करते हो, राइट? आप 11th 12th के अंदर मतलब घिस के पढ़ाई करते हो, राइट? आप अराउंड 10-10, 12 घंटे 16-16 घंटे कई बार हम लगा रहे होते हैं पढ़ने में. तो वो वाली मेंटेलिटी थी कि हाँ हाँ इतना टाइम तो लगाया पढ़ने में, यहाँ भी लगाएंगे,
लेकिन एक चीज होती है, आपके हाथ में आ जाता है उस टाइम पे एक फोन, ठीक है, आपके हाथ में आता है एक इंटरनेट, और जब ये दोनों चीजें आपके हाथ में आ जाती है ना, तो आप वहां पर थोड़ा सा दूर जान जाते हो चीजों से, ठीक है। आपका जो एक जो मेन गोल था वो गोल में यार अब आपको ना सॉर्ट ऑफ पेन सा दिखने लग जाता है, अगर मेरी बात समझ में आ जाए। तो वैसा कुछ होने ऐसा लग गया था कि यार अपना ये फोन है, यहाँ पे हम फेसबुक चलाते हैं, फेसबुक से सामना हो गया कि चलो फेसबुक चलाते हैं इसके अंदर, और पूरे टाइम काफी सारे पेज लाइक कर लिए, उन पेजों की फीड आ जा रही है, काफी सारा टाइम फेसबुक में निकल रहा है, राइट। और फिर मेरे एक और फ्रेंड से मेरा सामना हुआ, उस बंदे ने क्या कर रखा था, उसके पास बहुत बड़ी हार्ड ड्राइव के अंदर काफी सारी मूवीज और टीवी शोज थे, ठीक है, और लैपटॉप भी लिया जब मैंने, तो लैपटॉप के अंदर मैंने डलवा लिया, मैं बोला यार तू ये सब मुझे दे दे। उसके बाद फिर मैंने मूवीज एंड टीवी शोज भी काफी सारे देखने स्टार्ट कर दिए, इनके अंदर मैं दिन लगा रहा हूँ पूरे पूरे, ठीक है, पूरा पूरा दिन मेरा इनमें जा रहा है, जबकि मुझे दिख रहा है कि हाँ यार पढ़ाई भी कर लेनी चाहिए, थोड़ा बहुत कोडिंग रिलेटेड पढ़ाई करनी चाहिए। मैं कॉलेज की पढ़ाई कर रहा था, ठीक है, कॉलेज की पढ़ाई चल रही थी, लेकिन मुझे ये भी दिख रहा था कि कॉलेज की पढ़ाई से काम नहीं चलने वाला है, क्योंकि कंपनीज के अंदर वो आपसे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री या फिर आप जो मैथ्स पढ़ रहे हो वो सब चीजें नहीं पूछने वाले, वो आपसे एक्चुअल कोडिंग की चीजें पूछेंगे जो उनके सिलेबस में, ठीक है, जिस बेसिस के ऊपर वो जज करते हैं, वो चीजें वो आपसे पूछेंगे यहाँ पर। और ये सब चीजें हो रही थी और टाइम मिल नहीं रहा था, तो उस टाइम पर यार मैंने आपको पता ही होगा, आप लोगों काफी लोगों को पता होगा, मैं सुपर 30 से पढ़ाऊंगा, अगर नहीं पढ़ाऊंगा तो सुपर 30 मैंने 12th के बाद मैंने सुपर 30 ज्वाइन किया था फॉर माई IIT JEE प्रिपरेशन। तो उस टाइम पे यार आनंद सर, वहां पे आनंद सर जो को फाउंडर है, उनकी एक बात जो थी वो मेरे दिमाग में हमेशा रहती है, ठीक है, और वो हमेशा ही कहते थे कि चाहे कितनी मुश्किल टाइम हो, ठीक है, चाहे कितना ही मुश्किल टाइम हो और चाहे कितनी ही बेकार परिस्थितियां हो, उनके आगे अगर आप ऐसे ही शांति से बैठ गए ना और कुछ नहीं किया आपने, तो वो परिस्थितियां आपको और डुबाती जाएंगी, हर रोज आपको और डुबाते जाएंगे। वो एग्जांपल लेते थे कि बच्चे क्या करते हैं कि उनको कोई चीज समझ नहीं आ रही तो वो छोड़ देते हैं उस चीज को और आगे बढ़ जाते हैं, देन और उसको छोड़ देते हैं आगे बढ़ जाते हैं, ये टाइप की चीजें होती है। और भी काफी सारे एग्जाम्पल लेते थे वो चीज को बताने के लिए, और वो मैं वहां पर उस टाइम पर रिलेट कर पा रहा था, पहले मैं रिलेट नहीं कर पाता था उन चीजों से, मुझे लगता था कौन छोड़ेगा पढ़ाई को, क्यों छोड़ेगा कोई, लेकिन अब मुझे दिख रही थी चीजें कि हाँ मैं मिस कर रहा हूँ चीजें, ठीक है, मैं पढ़ाई को छोड़ रहा हूँ। और एकदम से सडनली यार रियलाइज हुआ कि ऐसे काम नहीं चलने वाला है और काम करना स्टार्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो उस टाइम पर मैंने फिर कुछ ऑनलाइन कोर्सेज वगैरह स्टार्ट किए लेने और एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पिक की। सबसे पहले तो मुझे प्रोग्रामिंग उस टाइम पर समझ में नहीं आती थी, ठीक है, मैंने जब स्टार्ट किया प्रोग्रामिंग करना तो नहीं आती थी समझ में मुझे, और मुझे पता था कि ये प्रोग्रामिंग करके एक पाथ है, क्योंकि प्रोग्रामिंग करेंगे देन कंपनीज उससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछेंगे, लेकिन अगर आप प्रोग्रामिंग ही नहीं करोगे तो क्वेश्चन कैसे पूछेंगे, क्वेश्चन पूछेंगे वो आप आंसर नहीं कर पाओगे, तो प्रोग्रामिंग करनी जरूरी है। मैंने लैंग्वेज स्टार्ट की थी सी लैंग्वेज, मुझे नहीं आती थी समझ में मैंने जब स्टार्ट किया, क्योंकि बहुत ही ऑर्थोडॉक्स चीजें मैं पढ़ते आ रहा था पहले से, आप नॉर्मल मैथ साइंस ये सब चीजें पढ़ते हो, ठीक है, एकदम से प्रोग्रामिंग में जंप कर जाते हो, सडन ट्रांजिशन होता है, इतना ईजी नहीं हो पाता, तो चीजें समझ में नहीं आती थी मुझे। और मुझे एक और चीज जो दिखती थी वो ये कि मेरे जो फ्रेंड्स थे उन सबको आती थी वो चीजें समझ में और मुझे नहीं आती थी वो चीजें समझ में, तो मुझे वहां पर और एक अलग टाइप का आप कह सकते हो डीमोटिवेशन मिलता था, ठीक है। तो ये सब चीजें थी और साथ में ये भी फोन भी था और मूवीज और टीवी शोज भी थे, तो ये काफी ज्यादा एक तरीके से नॉर्मल हम कॉलेज स्टूडेंट्स के लिए ना एक बहुत बड़ा स्ट्रगल ये हो सकता है, ठीक है, ये बहुत सारी टेम्पटिंग चीजें हैं, ठीक है, इनमें आपको बहुत ज्यादा प्लेजर मिल रहा होता है, ठीक है, पूरे दिन बैठ के बस आप मूवीज देख रहे हो, टीवी शो देख रहे हो, फेसबुक चला रहे हो, आजकल इंस्टाग्राम, काफी सारी चीजें चलाने को हैं, काफी सारी चीजें करने को हैं, और आपको दिख रहा है कि हाँ मुझे पढ़ भी लेना चाहिए क्योंकि पढ़ने के बाद ही है कुछ जो होना है, लेकिन आप वो चीजें नहीं करते, उसमें आपको पेन दिखने जाता है कि नहीं यार ये नहीं करना मुझे, ऐसी चीजें होने लग गई थी, ठीक है। तो उस टाइम पर जो मैंने एक चीज ट्राई की और जो मैं आप लोगों को भी कहूंगा ट्राई कर लेने के लिए, ठीक है, वो था 21 डे रूल। आप लोगों ने काफी लोगों ने सुना भी होगा ये, ठीक है, एक टीवी शो भी आया था TVF का कोई, जिसके अंदर जितेंद्र कुमार जीतू भैया जितेंद्र, उसके अंदर उन्होंने भी कहा था 21 डे रूल। और उसके अंदर होता क्या है कि कोई भी चीज आपको लग रही है ना कि मुझे ये चीज करनी चाहिए, ठीक है, ये इस चीज को मुझे अपने रूटीन में लाना चाहिए, तो उसके लिए 21 डेज तक वो चीज ट्राई करो, ठीक है, 21 डेज तक, चाहे आपको पहले दिन दूसरे दिन लगे यार ये मैं क्यों कर रहा हूँ, ठीक है, आपको लगे ये मन नहीं कर रहा करने का, ट्राई करते रहो उसे, ठीक है, करते रहो उसको, अपने रूटीन में डाल दो, एक घंटा उसके लिए डाल दो रूटीन के अंदर अपने, और सेम चीज फॉलो करते रहो, 10 दिन बाद आपको थोड़ा सा लगने लगे हाँ यार सही तो है, चलो अच्छा ही है, 20 दिन बाद आपको आप भूल भी जाओ कि मैंने 21 दिन का ये रूल बनाया था, ठीक है, 21 दिन के बाद आपके वो रूटीन में शामिल हो जाएगा, डायरेक्टली आपके रूटीन में कोई चीज शामिल नहीं होती, आपका रूटीन ऑलरेडी बना हुआ है, ठीक है, आपका माइंडसेट एक ऑलरेडी बना हुआ है, बचपन से हमारा एक माइंडसेट बना हुआ है
और रूटीन भी हम उसी हिसाब से बनाने लगाते हैं, वो चीज सडनली चेंज नहीं होगी। सबसे पहले आपको जबरदस्ती उस चीज को घुसाना पड़ेगा अपने रूटीन के अंदर, और मैंने यही किया ट्राई। मैंने 21 दिन तक मैंने सोचा कि मुझे सी लैंग्वेज खत्म करनी है, और मैंने 21 दिन का गोल बना लिया। मैंने एक पेज लिया और उसके अंदर मैंने बोल दिया कि ये 21 दिन के अंदर मुझे ये सारे टॉपिक्स खत्म करने हैं। लेटर सी वाली बुक थी और उसको मुझे खत्म करना था। मुझे नहीं पता कितने लोग हमारे में से यहाँ पर जो है वो प्रोग्रामिंग से रिलेटेड है, बट मैं फिर भी उसका एग्जाम्पल ले रहा हूँ क्योंकि मेरी लाइफ में काफी ज्यादा बड़ा रोल रहा है। और अब तो मैं इंकरेज करता हूँ हर किसी को, चाहे किसी भी फील्ड के अंदर हो चाहे कोई भी हो, उसको प्रोग्रामिंग करनी चाहिए अपनी लाइफ के अंदर, काफी ज्यादा आपके दिमाग को ब्रॉडन करने में काम में आती है। ठीक है, उसकी बात हम करेंगे। तो मैंने 21 दिन तक उस टॉपिक को डिवाइड किया अपने, और डेली करता गया। मुझे चीजें समझ में नहीं आ रही थी और काफी बार लग रहा था ये क्यों कर रहा हूँ मैं, तो अपने फ्रेंड्स को पकड़ा मैंने, मुझे बताओ भाई कैसे हो रहा है, कैसे चल रहा है, वो भी बताते थे मुझे फिर कैसे चल रहा है, और वहां से मैं सीखता गया। ठीक है, कुछ टॉपिक समझ में नहीं आ रहा तो उस टॉपिक को छोड़ा नहीं, उस टॉपिक के बारे में पूरी रिसर्च करी कि इस टॉपिक में क्या क्या चीजें होती है। मुझे पॉइंटर समझ में नहीं आते थे, ठीक है, एक पॉइंटर होता है टॉपिक, तो पॉइंटर ठीक समझ में नहीं आते तो पॉइंटर के बारे में दोस्तों से पता कर रहा हूँ भाई क्या है ये, स्टार करता क्या है, ठीक है, इंटरनेट पर ढूंढा, हर जगह ढूंढा, बिल्कुल बेसिक से लेकर, मतलब जो बिल्कुल बेसिक होता ना, फंडामेंटल चीज होते, वहां से लेकर काफी एडवांस तक सारे टॉपिक्स पढ़े, पेपर्स पढ़ रहा हूँ, और फिर धीरे धीरे करके चीजें समझ में आने लगी। और 21 दिन के बाद मैंने खुद रियलाइज किया कि मुझे इतनी सी आ गई है कि पूरी क्लास में किसी को इतनी अच्छी सी नहीं आती जितनी मैं सी अच्छे से समझ गया हूँ। ठीक है, बिल्कुल बेसिक तक समझ गया हूँ मैं सी के, किस तरीके से काम करती है चीजें, ठीक है, किस तरीके से इंटरनली कंप्यूटर के अंदर चीजें काम करती है, वो चीजें मैं सीख गया था। और इसका फायदा भी हुआ यार, फायदा हर चीज का होता है। इसका फायदा ये हुआ, जब हमारे कुछ सब्जेक्ट्स आते हैं इंजीनियरिंग के अंदर, तो एक सब्जेक्ट था विच इज कंपाइलर डिजाइन, देन आपके कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम होता है टॉपिक, उसके बाद आपके मल्टीपल टॉपिक होते हैं, ठीक है, एक होता है आपका डिजिटल सिस्टम कुछ आता है, ऐसा कुछ टॉपिक होता है, ठीक है, मुझे नाम याद नहीं आ रहा ठीक से, माइक्रो प्रोसेसर इस टाइप के, तो उन चीजों वहां पर वो चीजें जल्दी जल्दी मैं पिक कर ले रहा था इसी वजह से, और इसी वजह से वहां के एग्जाम्स भी अच्छे से मेरे हो रहे थे। तो सी लैंग्वेज के ऊपर अच्छे से पकड़ बन गई उस 21 दिन की वजह से, ठीक है। तो ये चीज मैं आप लोगों को भी बोलूंगा, अभी मैंने और उसके बाद और भी काफी सारे एग्जांपल ले सकते हैं। मैं 21 दिन के अंदर मैंने अपनी वेब डेवलपमेंट को सीखा था, वेब डेवलपमेंट का एक फ्रेमवर्क था एंगुलर, जिसको मैंने 21 दिन के अंदर सीखा था। अभी फिलहाल अभी रिसेंट में अगर मैं आपको बताऊं तो मैं आज तक अपनी लाइफ में कभी जिम नहीं गया, ठीक है, जिम कभी नहीं गया, मतलब मैं बस जाता था, देखता था हाँ ठीक है, रजिस्टर करा देता, रजिस्टर करा के फिर मैं घर आ जाता था और अगले दिन से जिम नहीं जाता था। मैं 3 बार रजिस्टर ऑलरेडी करा चुका था जिम के अंदर, मैं कभी अगले दिन जिम नहीं गया। और 1st of Jan इस ईयर मैंने डिसाइड कर लिया कि नहीं यार ये चीज चेंज करनी है, और अगेन वही 21 दिन वाला रूल कि चाहे कितना ही पेनफुल हो, चाहे कितना ही कुछ हो, मुझे करना है। अच्छा, एक और चीज इसके अंदर ना, अपने पेरेंट्स और अपने वेल विशर्स, जो भी तुम्हारे पेरेंट्स, अपने भाई बंधु, जितने भी लोग हैं, उनको भी इंक्लूड कर लो इस चीज के अंदर। उनको बोलो भाई मुझे करना है, मुझे कराना है तुम्हें ये चीज, ठीक है, अगर मैं नहीं करता तो मुझे कराओ, क्योंकि शुरुआत में आप नहीं करोगे, ठीक है, शुरुआत में आपको एक एक्सटर्नल मोटिवेशन, एक्सटर्नल फोर्स चाहिए होगा। तो मैंने अपनी मम्मी को लगा दिया काम पे कि मम्मी मैं सुबह सुबह, मुझे ना आपको जगाना है 7 बजे, मैं 7 बजे डेली जिम जाऊंगा। मम्मी को पता था ये तो जाता वाता है नहीं जिम, मैं जग जाता था लेकिन मैं जिम नहीं आता था। तो मम्मी भाई सुबह सुबह आके जगाती कि उठ जा जिम जाना है, तो नहीं कहता जिम जाना है ये वो, भाई उठ गया पहले दिन, गया मैं पहले दिन जूते पहने भागता हुआ गया ये जिम, ठीक है, पहले दिन का जोश। अगले दिन यार आलस आने लग रहा है, तीसरे दिन इतना दर्द हो रहा है हर जगह, ठीक है, हाथ में दर्द हो रहा है, पैरों में दर्द हो रहा है, मैं सोच रहा हूँ मैं क्यों कर रहा हूँ ये, ठीक है, अपने आप को क्यों मैं इतना दर्द दे रहा हूँ, लेकिन ठीक है, ठीक है, बहुत गंदा दर्द होता है, मतलब यार मुझसे बैठा नहीं जाता, मुझसे चला नहीं जा रहा, मुझसे लेटा नहीं जा रहा, मुझसे कुछ नहीं हो रहा, ठीक है, वीडियोस भी बनानी होती थी, वीडियोस नहीं बनती, बस कुछ नहीं हो रहा, और मुझे लग रहा है यार इसके चक्कर में ना पीछे रह जाऊंगा ना। लेकिन मुझे ये भी पता था कि अगर ये फॉलो कर लिया तो कुछ दिन का ही पेन है, उसके बाद पेन नहीं होगा, उसके बाद अच्छा ही लगेगा, ठीक है, बॉडी भी बिल्ड होगी आपकी, ठीक है, आप हेल्दी रहोगे। तो अब फिर मैंने 21 दिन लगातार किया, 21 दिन के अंदर एक भी गैप नहीं लिया मैंने, और आज क्या डेट हो गई, आज आपकी आई थिंक 21 हो गई ना, लेट मी चेक, हाँ 20 आज, तो अभी तक जितने भी दिन हैं वो आप कैलकुलेट कर रहे हो, मैं एक भी दिन मिस नहीं किया। और अब मेरे रूटीन में वो इस तरीके से घुस चुका है कि मुझे अगर मैं जिम नहीं जाता हूँ तो फील होता है, ठीक है, अंदर से फील होता है कि क्या हो रहा है ये। मैं एक दिन मिस हो गया था, मेरा संडे था उस दिन, और संडे को उस दिन मुझे पता चला कि शाम को जिम बंद होता है, तो मैंने मॉर्निंग को मिस कर दिया था। मैं बोला कोई नहीं शाम को चला जाऊंगा, शाम को गया मैं, देखता हूँ वहां पे बंद पड़ा है वो, और पूरी बॉडी में अजीब सा फील हो रहा है। तो ऐसा होता है, आपके रूटीन में चीजें आ जाती हैं, ठीक है, घर पे आके फिर मैंने किया, घर पे आके खुद से मैंने वार्म अप वगैरह जो भी करना था, जो भी कर सकता था, मैंने घर पे आके किया। तो इस तरीके से चीजें घुस जाती हैं। तो
आप लोगों को दिख रहा है कोई चीज की मुझे यार ये सब्जेक्ट पढ़ लेना चाहिए या फिर मुझे अनम्यूट कर लीजिए अपने आप को। मैं कब से म्यूट पे था? जस्ट दो तीन सेकंड। मैं सोच रहा आप लोग मुझे बोल भी नहीं रहे हैं, मैं तब से लगा पड़ा हूँ कुछ कुछ मेरे हैंड समझने का ट्राई कर रहे हो। नहीं ठीक है कूल ठीक है फिर तो अच्छा है। अच्छा वो गलती से क्लिक हो गया होगा। तो सबसे बढ़िया चीज है 21 डेज इसको आपको फॉलो करना है ठीक है। तो अगर कुछ कुछ की पॉइंट्स होंगे जो इस पूरे सेशन से आपको लेके जाना है, वो पहला जो लेके जाना है वो 21 डेज है जो आपको आई थिंक फॉलो करना चाहिए, काफी ज्यादा हेल्पफुल होगा आप लोगों के लिए ठीक है। अच्छा एक और चीज यार, अभी आप लोग कॉलेज के अंदर हो और कॉलेज के अंदर एक और चीज जो हमें करनी चाहिए वो ये यार कि सेल्फ डिपेंडेंट बनना स्टार्ट कर देना चाहिए ठीक है। अपने आप से मतलब ये नहीं सोचना कि मैं अपने घर वालों के बलबूते पे करूंगा कुछ भी करूंगा, मैं उनका ही उनके पैसों पे खा रहा हूँ ये वो, ये सब चीजें आपने दिमाग से निकाल देनी है ठीक है। एक चीज होती है खुद की सेल्फ रिस्पेक्ट और वो जितनी जल्दी हमारे दिमाग में घुस जाए ना वो बहुत ही अच्छा रहता है। वो ये होता है कि यार काफी बड़ा तो कर दिया पेरेंट्स ने हमें, इंडिया में क्या होता है पेरेंट्स ना बड़ा करते जाते हैं शादी भी कर देते हैं और सब कुछ ही पेरेंट्स ही करते हैं, शादी के बाद भी कई बार पेरेंट्स ख्याल रख रहे होते हैं, इतना ज्यादा डिपेंड हो जाते हैं हम। तो ये वाली मेंटेलिटी को यार खत्म करना है। मेंटेलिटी ऐसी होनी चाहिए कि यार अब इतना बड़ा कर दिया ठीक है, अब मुझे लायक कर दिया है और 12th हो गई मेरी, अब मैं कॉलेज में जा रहा हूँ तो अब मुझे यार अपने खर्चे खुद स्टार्ट कर देने चाहिए उठाने। और ये जब से फील आ जाएगी ना तो आपको फिर वहां पे फिर एक्सप्लोर करने लग जाओगे आप चीजें ठीक है। तो एक और जो चीज मैं यहाँ पे पॉइंट करना चाहता हूँ वो ये कि यार आप लोगों को ना चीजें एक्सप्लोर कर देनी स्टार्ट कर देनी चाहिए। अगर आपने स्टार्ट कर दिया है कुछ चीज आप कर रहे हो, कहीं से आप अर्निंग कर रहे हो साइड बाय साइड, साइड हसल जिसे कहते हैं, वो चीज आपने चालू कर दिया तो बहुत ही अच्छी बात है ये, आपको स्टार्ट कर देनी है। अगर ये स्टार्ट नहीं किया, पैसे कमाना स्टार्ट नहीं किया तो एटलीस्ट एक नई स्किल अक्वायर करने के काम में लग जाना चाहिए ठीक है। काफी टाइम हो गया है और ये चीज मैंने स्टार्ट की थी अपने कॉलेज के दौरान, तो मैं काफी सारी चीजों में यार एक्सप्लोर किया। मैं अपना अगर बताऊं तो मैंने इतनी सारी चीजें एक्सप्लोर की कॉलेज के टाइम पे कि अब मुझे याद भी नहीं है इतनी सारी चीजें ठीक है। और हर चीज के अंदर घुसा, मैं प्रोजेक्ट्स वगैरह बनाए कई जगहों से, आपके हैकाथॉन्स वगैरह में पार्टिसिपेट किए वहां से पैसे आ रहे हैं, आपके कुछ कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट किया वहां से पैसे आ रहे हैं राइट, कुछ कुछ फ्रीलैंसिंग वर्क भी किया मैंने वहां पर पैसे आ रहे हैं, इंटर्नशिप्स भी करी वहां से, तो मल्टीपल अलग अलग सोर्सेज से आपके पास आते हैं पैसे। ऐसा नहीं होता कॉलेज में आ गए आपके पास पैसे नहीं आएंगे, काफी सारे काम है जो आप कर सकते हो ठीक है, फ्रीलैंसिंग आप कर सकते हो। तो उसके लिए यार फ्रीलैंसिंग करनी, कुछ भी चीज करनी है आपको, कंटेंट राइटिंग, पहले आपको वो चीज अक्वायर करनी पड़ेगी और कॉलेज के टाइम पे हमारे पास काफी टाइम होता है ठीक है। हम कॉलेज में आते हैं तो पूरा दिन तो नहीं देते आप कॉलेज को राइट, आपके पास दिन के अगर निकाले जाए, अब तो वैसे भी कोविड चल रहा है आई थिंक आप लोगों के कॉलेजेस बंद होंगे और आई थिंक ये एक ब्लेसिंग है यार कि आप लोगों के फिलहाल कॉलेजेस बंद है, आप घर में हो और आप घर से ही काफी सारी चीजें कर सकते हो ठीक है। सब कुछ तो ऑनलाइन अवेलेबल है हमारे पास, सब कुछ हम घर बैठे कर सकते हैं, कुछ भी चीज सीखनी है आप घर बैठे सीख सकते हो, आपके पास यूट्यूब है राइट, यूट्यूब नहीं है तो आपके पास मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स है, आपके पास कोर्सर है, यूडेमी है, मिनिमल फीस दे के आप कोई भी स्किल वहां पे सीख सकते हो और वो फिर आपको पूरा का पूरा गाइड करते हैं अच्छे से कि आपको किस स्टेप पर क्या चीज करनी चाहिए, किस स्टेप पर क्या चीज करनी चाहिए। बस लेकिन आपको ना ढूंढना है अपना एक वो चीज ढूंढना है जिसको करने में बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा है। तो कॉलेज के दौरान जो मुझे वो चीज लगी थी वो चीज थी प्रोग्रामिंग। तो आप लोगों को काफी ज्यादा आयरनिक लगेगा कि जब मैं कॉलेज में घुसा था तो मुझे नहीं पसंद थी प्रोग्रामिंग बिल्कुल भी, और अराउंड फर्स्ट ईयर खत्म होने के बाद एक ऐसा टाइम आ गया था, फर्स्ट ईयर के बाद जब सेकंड ईयर होता है, सेकंड ईयर के बाद जो आपकी विंटर वेकेशन आती है उसके अंदर मैं पूरे टाइम ही प्रोग्रामिंग कर रहा हूँ ठीक है। कुछ ना कुछ मेरे दिमाग में चल रहा है, कुछ ना कुछ अलग अलग, कोई ना कोई नया फ्रेमवर्क, कुछ ना कुछ नई लैंग्वेज, कुछ ना कुछ मैं नया चीज कर रहा हूँ ठीक है। और मल्टीपल चीजें एक्सप्लोर की थी तो उसके अंदर जो मुझे बढ़िया चीज लगी जो मेरे साथ क्लिक कर गई वो थी एंड्रॉयड डेवलपमेंट। आजकल ऐप हर किसी को बनाने होते हैं, छोटा सा कोई स्टार्टअप होता है उसको ऐप बनाने हैं, बड़ी कंपनीज के पास ऐप है, छोटा कोई बिजनेस है उसको ऐप बनाने हैं, आप लोगों के पास मल्टीपल ऐप्स होंगे आपके फोन में राइट। तो ऐप जो है वो एक नेक्स्ट बिग थिंग है और ऐप्स के जरिए काफी सारे लोग ऐसे ही पैसिव इनकम आ रही होती है ठीक है, ऐप बना के छोड़ दिया वो पैसिवली पैसे आ जा रहे हैं आपके पास। तो ये चीज आप सीख सकते हो ठीक है, ये एक स्किल है और ये अब बहुत ज्यादा ईजी हो चुका है ऐप बनाना ठीक है, बहुत ज्यादा ईजी हो चुका है सीखना, पहले बहुत ही मुश्किल था
पहले आप चीज पहले सबसे पहले तो जब मैंने सीखना स्टार्ट किया था तो एक लैपटॉप जो मेरे पास था वो अभी भी है, मैंने अपने भाई को दे रखा है, वो लैपटॉप नहीं चलता ठीक से, ठीक है। उस लैपटॉप के अंदर 4GB रैम है और वो लैपटॉप ठीक से नहीं चलता, बहुत ही ज्यादा स्लो लैपटॉप है। तो पहले तो रिसोर्सेज भी आपके पास कम होते थे, अब आपके पास रिसोर्सेज भी हैं और हर कोई सिखाने के लिए यार बैठा हुआ है, ठीक है, हर कोई सिखाना चाहता है। काफी सारे लोग हैं जो चाहते हैं कि हमने जो चीज सीखी है ना वो चीज हम बांटे हैं, जिससे कि हम भी ग्रो करेंगे उस चीज के लिए और बांटने से ही बढ़ती है वो चीज, ठीक है। नॉलेज इज द थिंग जो कि बांटने से ही फैलती है, कम नहीं होती। तो हर जगह रिसोर्सेज हैं, बस आपको बैठ के डेडिकेशन के साथ वो चीज सीखनी है। कोई भी एक स्किल पकड़ लो यार, और ये नहीं, एक और चीज यार, कई बार ये होता है ना, हम लोग सोचते हैं कि कौन सी वो स्किल होगी, यही सोचने बढ़ जाते हैं, है ना, कौन सी वो स्किल होगी जिसको हमें अक्वायर करना चाहिए। मल्टीपल आजकल तो काफी सारी चीजें चल रही हैं, कोई ये कर रहा है, कोई वो कर रहा है। तो एक काम जो आप कर सकते हो, आपको अपना देखना है कि मेरे पास कितना टाइम है, ठीक है। अगर आपके पास बहुत सारा टाइम है तो आप मल्टीपल चीजें एक्सप्लोर कर सकते हो, और हो सकता है कभी ना कभी कोई एक चीज आपके साथ क्लिक कर जाएगी और आप बोलोगे ठीक है मेरा यही फ्यूचर है, मुझे यही चीज करनी चाहिए। अगर कोई लंबे फ्यूचर के लिए नहीं, तो कम से कम थोड़े ड्यूरेशन के लिए आपको दिख जाए कि हाँ मुझे ये चीज करनी चाहिए, ये बढ़िया चीज है, ठीक है। और साइड बाय साइड आपकी वो स्किल चलती रहेगी, आपका नॉर्मल काम भी हो रहा है यहाँ पर, नॉर्मल पढ़ाई भी हो रही है। क्योंकि अगर आप नॉर्मल सिर्फ पढ़ाई करते रहोगे तो बोर हो जाओगे, बहुत ज्यादा बोर हो जाओगे, ठीक है। आपकी कॉलेज की पढ़ाई इतनी ज्यादा नहीं होती है, 11th 12th की बहुत ज्यादा पढ़ाई होती है, कॉलेज की पढ़ाई बिल्कुल नहीं होती है। आप 11th 12th के अंदर जब आप मेंस के लिए एग्जाम दे रहे होते हो, तो आपको पता होगा मेंस का एग्जाम देना है, फिर एडवांस का एग्जाम देना, तो बहुत सारी चीजें पढ़नी पड़ती है। कॉलेज के अंदर इतनी सारी चीजें नहीं पढ़नी पड़ती, कॉलेज के अंदर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पढ़ के चले जाओ, आधा पेपर वहां से आ रहा होता है, राइट। तो बहुत ही ईजी हो चुका है आजकल कॉलेज का, तो बहुत सारा टाइम हमारे पास होता है, उस टाइम को ठीक से यूटिलाइज करना है, उस टाइम के अंदर आपको एक स्किल अक्वायर करनी है, सॉरी, ठीक है। तो एक कोई भी स्किल जो भी आपको लग रहा है, मैं आपको कुछ कुछ एग्जांपल्स दे सकता हूँ, जैसे कि आपका ऐप डेवलपमेंट तो हो ही गया, जिससे आप फ्रीलैंसिंग कर सकते हो, किसी के लिए ऐप बना सकते हो, और काफी सारे लोग हैं। देन आपकी वेबसाइट डेवलपमेंट हो गया, देन आपका ग्राफिक डिजाइनिंग हो गया, ग्राफिक डिजाइनिंग भी बहुत आजकल निकल के आ रहा है। और ग्राफिक डिजाइनिंग यार एक चीज है, ग्राफिक डिजाइनिंग के बारे में एक मिथ है कि लोगों को लगता है कि यार ये कंपनी के अंदर, बड़ी बड़ी कंपनीज के अंदर जो ग्राफिक डिजाइनर होता है ना, वो बहुत ही उनकी वैल्यू कम होती है, ऐसा कुछ नहीं है। ग्राफिक डिजाइनर्स की आपके इंजीनियर से भी ज्यादा वैल्यूज होती है, वहां पर उन्हें प्रोडक्ट डिजाइनर कहते हैं, ठीक है। प्रोडक्ट डिजाइन पूरा का पूरा, मतलब यूजर किस तरीके से इंटरेक्ट करने वाला है, वो चीज डिजाइन करना किसी ऐप की स्क्रीन का, वो चीज, राइट। देन आपका कंटेंट क्रिएटर हो गया, आप लोग सेंट स्टीफन्स के काफी सारे लोग हैं, तो आई होप आप कंटेंट राइटिंग, आप लोगों की इंग्लिश काफी ज्यादा अच्छी होगी, तो कंटेंट राइटिंग आप लोग वहां पर ट्राई कर सकते हो। इंग्लिश अच्छी होनी चाहिए, आपकी वोकैबुलरी अच्छी होनी चाहिए, आप कंटेंट राइटिंग स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। आपकी डिजिटल मार्केटिंग आजकल निकल के आ रही है, मल्टीपल चीजें आजकल आ रही है, और ये सारा का सारा पॉसिबल हो पाया क्योंकि इंटरनेट एक्सेस आजकल हर किसी के पास है, तो ये ऑनलाइन जो भी फील्ड्स निकल के आ रहे हैं वो इसी वजह से पॉसिबल हो पा रहे हैं। और इनकी एक अच्छी बात यह है कि कहीं जाना नहीं पड़ता, आपके पास घर में सारे रिसोर्सेज हैं जो भी आपको फॉलो करने हैं, घर बैठे बैठे ही आपको चीजें सीख सकते हो, और टाइम हमारे पास बहुत है, ठीक है। तो इसीलिए मैंने कहा था कोविड को एक ब्लेसिंग की तरह लेना है यहाँ पर हमें, और चीजें सीखनी है, ठीक है। तो ये एक जो सेकेंड चीज आप यहाँ से लेके जा सकते हो, वो ये कि एक अच्छी स्किल हमें यहाँ पे अक्वायर करनी है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं यार, एक और चीज, कई बार ना डिसीजंस लेने में बहुत ज्यादा इश्यू आता है, ठीक है, कि कौन सी वाली चीज पिक करें, और ये चीज मैं काफी बार देखता आ रहा हूँ। आज जब से मैंने वीडियोस वगैरह बनाना स्टार्ट किया है, देन कुछ कुछ जो क्वेश्चंस आते हैं, ज्यादातर क्वेश्चंस इसी के अराउंड होते हैं कि मुझे ये करना है या ये करना चाहिए, क्या मुझे ये करना भी चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, ये सब क्वेश्चंस आते हैं, और मैं रिलेट भी करता हूँ इनसे, क्योंकि हाँ मुझे भी आते थे क्वेश्चंस, लेकिन मुझे ये क्वेश्चंस पता नहीं यार, मैं काफी बार कई बार रिलेट नहीं भी कर पाता, क्योंकि मुझे कई बार जब ये क्वेश्चन आते थे, तो ये क्वेश्चन मेरे पास तब आते थे जब मैं वो चीज कर लेता था, ठीक है। जब मैंने वो चीज कर ली और फिर उसके बाद दूसरी चीज भी कर ली, उसके बाद में सोचता था कि किस चीज के अंदर आगे बढ़ना चाहिए। क्वेश्चंस मेरे पास आ रहे कि मुझे कौन सी चीज स्टार्ट करनी चाहिए, ये क्वेश्चन पता नहीं, ये क्वेश्चन नहीं आना चाहिए, क्वेश्चन ये नहीं आना चाहिए, क्वेश्चन ये आना चाहिए कि मुझे ये चीज कैसे करनी है, ठीक है। इस क्वेश्चन के अंदर मत बैठो यार कि मुझे कौन सी चीज पिक करनी चाहिए, भैया जावा पिक करूं या C++ पिक करूं, यार कोई सी भी पिक करो आगे बढ़ जाओ, ठीक है, दोनों ही बढ़िया, कोई सी भी पिक करो। इस चीज को सोचने में ज्यादा टाइम मत वेस्ट करो अपना कि कौन सी चीज पिक करनी है, जस्ट डू इट, ठीक है, जस्ट डू इट, क्योंकि कोई भी चीज बेकार नहीं है, ठीक है। आप एक स्किल अक्वायर कर रहे हो साइड बाय साइड, जिसकी वैल्यू आपको अभी नहीं दिख रहा, बहुत ही ज्यादा वैल्यू उसकी आगे एक्सपोनेंशियली इंक्रीज होने वाली है। मैं अर्बन क्लब में था, तो वहां पर मुझे याद है मेरा एक फ्रेंड था, और वो कॉलेज के अंदर फ्रीलैंसिंग करता था, तो फ्रीलैंसिंग तो मैं भी करता था, बट उसने साइड बाय साइड कुछ ऐप डेवलप भी कर रहे थे, ठीक है।
और उन एप्स को उसने प्ले स्टोर पर रखा हुआ था ऐसे, ठीक है, और उन ऐप से मल्टीपल ऐप से उसकी अराउंड 1 लाख पर मंथ अर्निंग आती रहती थी, जिसके अंदर उसे कुछ नहीं करना है, ठीक है, कुछ भी नहीं करना है, उसने वो ऐप बना के छोड़े हुए हैं, उन पर वो एड रेवेन्यू आ रहा है, उन पर कुछ मल्टीपल अलग अलग टाइप से रेवेन्यू आ रहा है, तो सारे स्टैटिक ऐप्स बना के उसने छोड़े हुए हैं। मैं सिर्फ आपको ऐप की बात नहीं कर रहा क्योंकि मुझे ज्यादा नॉलेज है आपकी, इसलिए आप लोगों को बार बार ऐप्स नहीं दे रहा होगा, लेकिन काफी सारी चीजें हैं जिनसे आपकी पैसिव अर्निंग होती है, बस एक्सप्लोर करना स्टार्ट कर देना, ठीक है, और जल्दी से वो चीज कर लेनी है, ये नहीं सोचना कि यार ये करूं या ये करूं, इस चीज को सोचने में बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं कर देना है, क्योंकि कई बार हम बहुत सारी चीजें बस सोचते रह जाते हैं और एक चीज पिक नहीं करते हैं, और उस एक चीज को पिक नहीं करते करते काफी सारा टाइम निकल जाता है, फिर हम बोलते हैं यार टाइम ही नहीं मिला, ठीक है, ज्यादा चीजें, और यही डाउट रहेगा कि ये चीज अच्छी थी या ये चीज अच्छी थी, एक चीज पिक करो और आगे बढ़ जाओ, मेरा ये मानना है, और ये चीज मैंने कॉलेज के दौरान की थी और अब इसका फायदा मुझे अब दिख रहा है, ठीक है, कंपनीज में था, पिछली बार अर्बन कंपनी में था, तो अर्बन कंपनी के अंदर अराउंड जो भी वो फ्रेमवर्क बोलते थे, जो भी वो टैक्स टैक बोलते थे, सबका सब मुझे ऑलरेडी पता होता था, तो मुझे जल्दी से वो पिकअप हो जाता था और मैं काफी सारे प्रोजेक्ट वहां पे कर पाया, वहां पे जितना मेरा टाइम ड्यूरेशन था उसके अंदर मैंने जितनी चीजें पिक करी वहां पर किसी भी इंजीनियर ने आज तक वो नहीं करी थी, ठीक है, न टैक्स टैक मुझे वहां पर आते थे, उतने किसी इंजीनियर को नहीं आते थे, मैं नहीं कह रहा, ये काफी सारे मैनेजर्स मेरे कहते थे, ठीक है, तो फ्रंट एंड टू बैक एंड टू वेब डेवलपमेंट टू रिएक्ट, मतलब कोई भी चीज आप मेंशन करो, कोई नया टैक्स टैक इंक्लूड करना था कंपनी के अंदर, कंपनी के सिस्टम में, उसको उठा के कर रहा हूँ, क्योंकि नई चीजें सीखने की आदत थी पहले से, ठीक है, नई चीजें जल्दी से पिक कर पाते थे, तो ये चीज है, नई चीजें पिक करने से डरो मत, कोई भी जल्दी से चीज पकड़ो और ज्यादा उसके बारे में सोचो मत, ज्यादा टाइम मत लगाओ उसको सोचने के बारे में, ठीक है, कूल, तो ये मेरी तरफ से 3 चीजें थी और मुझे लग रहा था मैं इनके अराउंड अंदर 45 मिनट्स ले जाऊंगा, बट मैंने 30 मिनट्स में ही वो चीजें खत्म कर दी, ठीक है, तो काफी अच्छा है ये, तो आई थिंक कुछ क्वेश्चंस मैं ले सकता हूँ फिलहाल, अगर किसी के कुछ क्वेश्चंस है तो। एनी क्वेश्चन? Focusing more on web development and practicing on lead code. I tried my hands on computer programming, but not inclined toward it. So it is necessary for placement or helps in the process. ठीक है। तो ये हमारे क्वेश्चन web development इनको web development काफी ज़्यादा पसंद है और ये क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करते आ रहे हैं लीड कोड के ऊपर और कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग के ऊपर इतना ज़्यादा इंटरेस्ट है नहीं इनका, तो अगर मैं देखूं तो मुझे मेरी यहाँ पर स्टोरी दिख रही है, ठीक है, मुझे भी डेवलपमेंट में ज़्यादा इंटरेस्ट आने लग गया था और मैं प्रैक्टिस करता था क्वेश्चंस काफ़ी सारे, बट कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग के अंदर मुझे इतना इंटरेस्ट था नहीं, तो कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग मैंने ज़्यादा की भी नहीं थी। और इनका क्वेश्चन है कि क्या प्लेसमेंट के दौरान ये हेल्प करता है, तो आप मुझे नहीं लगता कि कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग इतनी ज़्यादा कोई मैटर करने वाला, अगर आपकी डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिदम्स और जो भी आपके मल्टीपल अलग टॉपिक्स होते हैं, नेटवर्किंग हो गया, DBMS हो गया, ये सब टॉपिक्स अगर आपके अच्छे हैं, इनके ऊपर पकड़ अच्छी है, तो कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग इतना ज़्यादा आपको मतलब माइंड नहीं करना चाहिए, ठीक है। बट एक और चीज़ होती है, अगर आप एक अच्छे कॉलेज से नहीं हो, ठीक है, अगर आप एक Tier 3 कॉलेज से जहाँ पर कंपनीज आपके कॉलेज में नहीं आती हैं और आपको ऑफ कैंपस जाना होता है, राइट, ऑफ कैंपस जाना होता है, तो ऑफ कैंपस आप जाते हो वहाँ पर आपको अपना रेज्यूमे एक इस तरीके से उनके सामने प्रेजेंट करना होता है कि वो उसको देखकर मना ना करें, ठीक है, आपके कॉलेज में कंपनीज नहीं आ रही हैं, तो कॉलेज में कंपनी नहीं आ रही तो उनके पास मल्टीपल एप्लीकेशन अलग अलग जगहों से आ रहे हैं, राइट, उनके बीच में आपका एप्लीकेशन आपका रेज्यूमे स्टैंड आउट करना चाहिए और वहां पर कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग के अंदर जो आपकी रैंक निकल के आती है उसको वो लोग बहुत अच्छा मानते हैं, ठीक है। तो मैं इससे पहले अपन लैब की, तो अमेजोन तो फिलहाल ही ज्वाइन किया मैंने, तो अमेजोन के बारे में ज्यादा चीजें मेरे पास अभी है नहीं, तो पिछले 1.5 साल से अपन लैब में था, तो उसकी मैं वहाँ कहानी बता रहा हूँ। तो हमारे पास रेज्यूमेज आते थे, तो हम रेज्यूमे शॉर्टलिस्ट कर रहे होते थे, तो हम देखते थे कि किस बंदे की कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग ज्यादा अच्छी है, किस बंदे कि कहीं पर अगर कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग लिखा होता था किसी ने अपने रेज्यूमे, तो हम उसको काफी अच्छा कैंडिडेट वहां पे कंसिडर करने लग जाते थे, क्योंकि जो कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामर्स होते हैं वो प्रॉब्लम्स को बहुत ही जल्दी सॉल्व करते हैं, ठीक है, उनके सामने कोई प्रॉब्लम आती है तो वो बहुत ही जल्दी से पिक करते हैं। अच्छा, उनकी डिसीजन मेकिंग इतनी अच्छी नहीं होती है, डिसीजन मेकिंग वो धीरे धीरे करके लेकिन कंपनीज में आने के बाद सीख जाते हैं, बट प्रॉब्लम को पिक बड़ी जल्दी करते हैं वो और उनके दिमाग में बड़ी जल्दी सॉल्यूशन क्लिक करता है, तो वहां पर आपको एक एज लेने जाता है, आपका रेज्यूमे बिल्ड होता है अच्छे से और
और भी मल्टीपल फायदे होते हैं, ठीक है। आप कंप्यूटर प्रोग्रामिंग करते हो तो क्या पता कोई क्वेश्चन ऐसा आ जाए इंटरव्यूज के दौरान या फिर कहीं भी, जो आपने कंप्यूटर प्रोग्रामिंग करते टाइम दे दिया हो, आप जल्दी जल्दी कोड करते हो, ठीक है, कोड करने की स्पीड बढ़ जाती है आपकी, तो वहां पर रहता है। बट अगर आप DSL को करके भी अगर आप इंप्रूव कर लेते हो, आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से कंपनी से वो भी से प्रैक्टिस कर लेते हो, तो आई थिंक देयर इज एनफ। सम टिप्स फॉर थर्ड ईयर स्टूडेंट, ठीक है। तो अभी थर्ड ईयर के अंदर हूँ, तो थर्ड ईयर के अंदर जब मैं था तो एक चीज मैंने की थी, तो मैंने आपको बताया कि एंड्रॉइड डेवलपमेंट पिक कर लिया था कॉलेज के अंदर, और उसके अंदर मैंने अराउंड कॉलेज के ड्यूरेशन में 10-15 कुछ एप्लीकेशन बना दिए थे, ठीक है। कुछ तो बहुत ही छोटे लेवल के जिनसे मैं टॉपिक सीख रहा था, और कुछ काफी अच्छे लेवल के भी थे, उनको मैंने बना दिया। कुछ मेरे गेटअप पे पड़े हुए हैं, कुछ मेरे गेटअप पे, अच्छा कुछ प्राइवेट हैं तो आप लोगों को नहीं दिखेंगे। तो काफी सारे एप्लीकेशन आए थे, और मैंने उस टाइम पर सोचा था कि चलो इंटर्नशिप करते हैं, और मैंने इंटर्नशिप की थी एंड्रॉइड डेवलपमेंट के अंदर उस टाइम पे, अपने थर्ड ईयर से जस्ट पहले। जब आपकी थर्ड ईयर में इंटर्नशिप के लिए कंपनीज ऑलरेडी आने जाते हैं कॉलेजेस के अंदर, कुछ कॉलेज के अंदर आने जाते हैं, तो मैंने वहां पर इंटर्नशिप के लिए अप्लाई किया, और इंटर्नशिप मुझे बड़ी जल्दी मिल भी गई थी क्योंकि पोर्टफोलियो अच्छा सा था। वहां पर इंटर्नशिप की मैंने अराउंड 1.5 से 2 महीने वहां पर मैंने लगाए थे, और काफी सारी चीजें मैं वहां पर सीखा। काफी एक्सपोजर मिलता है इंटर्नशिप आप करते हो, आपको करनी चाहिए इंटर्नशिप, आप काफी सारी चीजें सीखते हो। बट उस टाइम पे जब मैं इंटर्नशिप कर रहा था, तो उस टाइम पे मेरी क्लास के अंदर, मेरे बैच के अंदर काफी ज्यादा लोग क्या कर रहे थे, वो डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिथम्स की क्लासेस उन्होंने ज्वाइन कर ली थी काफी जगहों पे। कुछ लोग खुद से प्रैक्टिस कर रहे थे काफी सारे क्वेश्चंस, क्योंकि उन्हें पता था कि जस्ट कंपनीज आने वाली हैं, ठीक है। और पता नहीं मेरे दिमाग में था नहीं, मुझे लगता था अभी तो 1 साल बचा है, ठीक है, थर्ड ईयर के बाद फोर्थ ईयर में आते हैं कंपनीज, मेरे दिमाग में रहता था। तो उस टाइम मैंने इंटर्नशिप करी, जब इंटर्नशिप खत्म होने वाली थी तब मुझे पता चलता कि हाँ कॉलेज में कंपनीज आने वाली है, मेल वगैरह आने स्टार्ट हो गए थे। तब मैंने पढ़ाई स्टार्ट की एल्गोरिथम्स और डेटा स्ट्रक्चर के अंदर रिवीजन तब स्टार्ट किया, और तब तक थोड़ा सा लेट हो चुका था क्योंकि कंपनी तुरंत आने लग गई थी मेरी इंटर्नशिप छोड़ते ही, और उनके क्वेश्चंस मेरे से सॉल्व नहीं होते। तो अगर आप अभी सेकंड ईयर आपका खत्म हो रहा है, तब आप लोगों को यार आप लोगों को इस टाइम पर अपने कंपनीज के अंदर आप जा रहे हो तो DSL को इन सब के बारे में आप पढ़ना स्टार्ट कर दो, और अपनी प्रोग्रामिंग की नॉलेज को थोड़ा सा अच्छा कर लेगा। प्रीवियस ईयर जो प्रीवियस इंटरव्यू एक्सपीरियंसेस जो भी थे कंपनीज के, वो आप एक बार गो थ्रू करना स्टार्ट कर दो, और मतलब अच्छे से अपने आप को प्रिपेयर कर लो। मल्टीपल वेबसाइट्स आजकल हमारे पास, आपके पास गीक्स फॉर गीक्स, आपके पास लीड कोड है, राइट, इनके ऊपर जाके आप प्रैक्टिस वगैरह स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। आपके पास मल्टीपल कोर्सेज हैं आजकल फ्री ऑनलाइन कोर्सेज है, उन आप जाके परस्यू करना स्टार्ट कर सकते हो, या फिर आपको लगता है कि पेड कोर्स करने चाहिए तो पेड कोर्सेज भी आप स्टार्ट कर सकते हो। तो फिलहाल ये वाला जो टाइम रहता है उसके अंदर आपको अपनी वो डेवलपमेंट और स्किल्स को फिलहाल स्किप करके ये चीजें करनी स्टार्ट करनी चाहिए, क्योंकि एक बार आपकी इंटर्नशिप लग गई उसके बाद आपका दिमाग एकदम फ्री होता है, उसके बाद आप कोई भी स्किल कहीं भी कुछ भी कर सकते हो उसके बाद, ठीक है। आप पूरा पूरा कॉलेज आपके पास खाली होता है, कॉलेज की पढ़ाई तो आप मुझे भी पता है, मैं भी कॉलेज से गुजरा हूँ, ठीक है। तो 5 दिन पहले ही पढ़ रहे होते थे मिड सेम के लिए, और एंड सेम के लिए 7-6 दिन पहले पढ़ रहे होते थे, ठीक है। ऐसा ही कुछ होता होगा आप लोगों का भी। बिल्कुल सर, चैट बॉक्स के तो बहुत सारे क्वेश्चन है, बट वी ऑल्सो हैव आवर पैनलिस्ट जिनके पास पहले से कुछ क्वेश्चन थे, सो आई हैंड ओवर द माइक टू काजल, आई थिंक शी इज द फर्स्ट पैनलिस्ट। हेलो सर, सो आई वांटेड टू नो दैट हाउ टू बी कंसिस्टेंट विद कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग, लाइक व्हाट मोर स्किल्स वी नीड टू क्रैक द इंटरव्यू। कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग एंड इंटरव्यूज, तो दो चीजें मुझे दिख रही हैं। तो कंसिस्टेंसी विद कंप्यूटर प्रोग्रामिंग अगर आपको करनी है, तो एक चीज जो मैं कहूंगा जो मैंने फॉलो की थी, और सबसे पहले 21 डेज रूल जो है, ठीक है, काफी ज्यादा बढ़िया रूल है ये। इसके अंदर आपको करना क्या है, आपको आपके पास ना एक वेबसाइट है कोड फोर्सेस, वहां पर पूरे टाइम कॉम्पिटिशन चलते रहते हैं, ठीक है। वहां पर कुछ वर्चुअल कॉम्पिटिशन चलते हैं, तो आपको डेली कॉम्पिटिशन देने हैं। अगर आपको कोड फोर्सेज या फिर कहीं पर कोई कॉन्टेस्ट नहीं दिख रहा है, तो एक जगह है जो कि है कोड अरीना, कोड हैकर अर्थ के ऊपर है कोड अरीना करके, जहां पर आप 1-on-1 कंपटीशन दे सकते हो। मतलब आप बैठे हो, आपके साथ एक और बंदा बैठा है, और आप दोनों किसी एक क्वेश्चन को सॉल्व करो, ठीक है, जस्ट द टू ऑफ यू, दोनों के दोनों। तो वहां से भी तो कंपटीशन की, अगर आपके अंदर से, आपके अंदर से खुद से अगर कॉम्पिटिशन आने लगे ना, तो कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग भी आपको वहां पर होने लग जाएगी। तो कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग है ही क्या, कॉम्पिटिशन है विद प्रोग्रामिंग, राइट। काफी सारे लोग बैठ के कम्पीट कर रहे हैं एक प्लेटफॉर्म के ऊपर आके, तो वो वाली फील आनी स्टार्ट करना जरूरी है सबसे पहले तो, ठीक है। तो प्रोग्रामिंग आप लोगों ने कर लिया, आप लोगों के पास मल्टीपल वेबसाइट्स हैं जहां पे जाके आपको डेली करना है, डेली एक ना एक कॉन्टेस्ट देना है, डेली कुछ ना कुछ क्वेश्चन सॉल्व करना है, डेली अपने आप को देखना यार बैठते जाने से पहले कि आज मैंने ऐसा क्या किया जिससे कि मैं कल से बेटर हूँ, ठीक है।
ये वाला क्वेश्चन अपने आप से हमेशा पूछना है कि आज आज मैंने, हो सकता है मैंने कुछ क्वेश्चन सॉल्व किए, आज हो सकता है मैंने एक नया कंसेप्ट पढ़ा, आज मैंने ये यहाँ से ये चीज पढ़ी, तो काफी सारी चीजें हो सकती है, आज मैंने ये कॉम्पिटिशन दिया। एक और चीज यार, कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग करने जाते हैं ना हम, तो हम बहुत जल्दी रश नहीं करना चाहिए हमें, क्योंकि होता है कि शुरुआत में हम होते हैं बिगिनर्स और हमें दिखता है कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग एक फैंसी वर्ड है जो कि सबके सब लोग कर रहे हैं, तो हम भी उसके अंदर रश कर जाते हैं। इतना जल्दी रश नहीं करना चाहिए जब तक आप रेडी ना हो कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग के लिए, ठीक है। कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग एक बहुत ही ज्यादा कट थ्रोट वर्ल्ड है जहाँ पर बहुत ही ज्यादा बड़े बड़े चैंप लोग भी बैठे हुए हैं और वो भी सेम कॉम्पिटिशन दे रहे हैं जो कि पिछले 2-3 सालों से वो देते आ रहे हैं, ठीक है। काफी लोगों को 4-5 साल भी हो चुके हैं जो देते आ रहे हैं वो कॉम्पिटिशन, और वहां पर आप भी जा रहे हो सेम कॉम्पिटिशन के अंदर। तो जब तक आपको ना दिखे ना कि मैं रेडी नहीं हूँ, तब तक आप लोग उसके अंदर जंप ना करो। लेकिन जब आपको लगे कि हाँ मुझे इनफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हो गई है, इनफ मैंने कंसेप्ट्स पढ़ लिया है, तब आप धीरे धीरे करके अंदर उसमें घुसने जाओ। तो शुरुआत में तो आप ज्यादा अपने आप से वो मत रखो कि यार कि ज्यादा अच्छी रैंक नहीं आ रही है, ठीक है, क्योंकि अच्छी रैंक नहीं आ रही है, ठीक है, नहीं अभी एकदम से घुसे हो यार, एकदम से तो कुछ भी नहीं होने लगता, राइट। इट्स अ प्रोसेस, टाइम लगेगा, टाइम लगेगा, लेकिन कंसिस्टेंसी उसके अंदर रखो, मल्टीपल कॉन्टेस्ट देते रहो डेली के डेली, धीरे धीरे करके आपकी रैंक आप देखोगी वो ग्राफ जो बन के आता है वो ऊपर की तरफ जाने लग जाएगा। ये मेरे साथ हुआ था, ये काफी सारे लोगों साथ होते आ रहा है। मैं फ्रेंड्स हूँ, मतलब यार वन आया था एक बंदा अक्टूबर के अंदर, उसके साथ मतलब वो अर्बन क्लब में था, मेरा फ्रेंड था, उसने भी अपनी कहानी बताई थी। वो भी एक टीयर 3 कॉलेज से था जहाँ पर कंपनीज नहीं आती थी, और वो अपने सीनियर से बातें करता था काफी ज्यादा, और उन लोगों ने मिलकर प्रॉपर एक ग्रुप बनाया था जिसके अंदर वो सारे सारे बैठ के कंप्यूटर प्रोग्रामिंग कर रहे होते थे। तो उस बंदे ने मुझे ये बताया कि प्रॉपर एक अच्छा सा अपना ग्रुप बना लो, पेयर प्रोग्रामिंग करो, अच्छा ग्रुप बनाओ, अच्छे लोगों के साथ बातें करो, कम्युनिटी ऑनलाइन आजकल काफी बड़ी है, उनके साथ ग्रुप बना के और फिर आपस में कॉम्पिटिशन दो, ठीक है, ये भी एक पार्ट हो सकता है। तो मल्टीपल तरीके हैं, बस अपने अंदर कॉम्पिटिशन को पूरे टाइम जिंदा रखना है, ठीक है। डेफिनेटली पेयर प्रोग्रामिंग से काफी हेल्प होता है। एंड नाउ वी हैव शेरिन विद द नेक्स्ट क्वेश्चन। Actually, Sharon got disconnected. Kajal, you can ask her question. Okay. So, Sharon's back. Okay. Hello. So, I want to know that how we apply for Amazon. How? So, basically, Amazon की vacancies आपकी companies में निकलती रहती हैं, ठीक है? तो multiple teams को जब जरूरत होती है, तो वो अपनी vacancies अपने online portal पे भी डाल देती हैं और मल्टीपल ऑल सोर्सेज लाइक आपका लिंक्डइन हो गया, ठीक है, और नौकरी वगैरह काफ़ी सारी जगह हैं जहाँ पर बड़ी बड़ी कंपनीज अपने वैकेंसीज को डालती रहती हैं, तो वहाँ पर आप जाके अपना अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने से पहले यार एक चीज़ जो आपको दिमाग में रखनी है वो ये कि आपको अपना रेज्यूमे स्ट्रॉन्ग करना है, क्योंकि आप इस तरीके से अप्लाई कर रहे हो। अगर कॉलेज में आपकी कंपनीज आ रही है तो कॉलेज कंपनीज को पता है कि अच्छा हम इस कॉलेज में जा रहे हैं, हमें इस टाइप के बच्चे मिलने वाले हैं, हम इनको इस तरीके से फिल्टर करेंगे और उसके बाद हमें इस टाइप के बच्चे मिल जाएंगे, तो उन्हें पता है, राइट। लेकिन आप ऑफ कैंपस अप्लाई कर रहे हो, आप इन सोर्सेज के थ्रू अप्लाई कर रहे हो, तो वहां पर बहुत सारे लोग अप्लाई कर रहे होते हैं, तो वहां पर आपको अपना रिज्यूमे अच्छा बिल्ड करना है, ठीक है, और उसके बाद उधर अप्लाई करना है। तो रिज्यूमे बिल्ड करने के लिए वही जो चीजें मैंने आपको पहले बताई, अच्छी स्किल अक्वायर करो, वो चीजें आप डाल सकते हो उसके अंदर कि मुझे ये स्किल पता है, ठीक है, और मैं इस कॉम्पिटिशन के अंदर ये चीजें कर रखी है, मैंने ये फ्रीलैंसिंग वर्क किया हुआ, ये सब चीजें आप वहां डालोगे, उनको दिखेगा कि हाँ आप लोग पैशनेट हो प्रोग्रामिंग के लिए, तो श्योर वो आप लोगों को पिक करेंगे। एक और चीज जो हो सकती है वो ये कि आप रेफरल के थ्रू अप्लाई करो, ठीक है, तो रेफरल के लिए भी अगेन आपको आपके कॉन्टैक्ट्स जो होने चाहिए, कनेक्शंस जो होने चाहिए लिंक्डइन के ऊपर, वो काफी अच्छे स्ट्रांग होने चाहिए। तो उसके लिए यही है, आप लोगों को देखना है कि जिस फील्ड में आप अप्लाई करना चाहते हो उस फील्ड के कुछ लोगों के साथ कनेक्शन रिक्वेस्ट भेजो उनको, और उनको बताओ कनेक्शन रिक्वेस्ट भेजने से पहले कि ये रीजन है मैं ये परस्यू कर रहा हूँ, मुझे ये करना है, और प्लीज मेरी कनेक्शन रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कीजिए। कुछ कुछ क्वेश्चन पूछते रहो उनसे, उनके साथ पूरे टाइम रहो कॉन्टैक्ट में, then ask for a referral. अगर उनकी कंपनी में वैकेंसी होगी तो वो श्योर आपको रेफरल देंगे, क्योंकि वो रेफरल देते हैं तो उनको रेफरल बोनस मिलता है अगर आप सिलेक्ट होते हो, तो उनको भी रेफरल देने में कोई इशू नहीं है, तो वो लोग रेफरल देते हैं, ठीक है। मेरा भी सेम यही हुआ था अमेजोन के अंदर, मेरा एक फ्रेंड है ऑलरेडी लव ओबर, आई थिंक आप लोगों को पता होगा, तो आई गॉट अ रेफरल फ्रॉम हिम और उस तरीके से मैं वहां लगा था, ठीक है। तो रेफरल है, देन आपके कनेक्शन हैं, देन आपकी ऑनलाइन मल्टीपल जगहों पे आपकी पोस्ट निकलते रहते हैं, उनकी खुद की बस करियर पेज होता है, कंपनीज का लिंक्डइन होता है, मल्टीपल जगह। ओके, थैंक यू सो मच फॉर आंसरिंग दैट क्वेश्चन। अनदर कॉमन क्वेश्चन दैट आई वुड लाइक टू टेक अप इज एज अ फ्रेशर व्हाट शुड वन फोकस ऑन, कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग और ओपन सोर्स कंट्रीब्यूशन। ओके, तो आप लोग फ्रेशर हो अभी कॉलेज के अंदर आए हो, तो
काफी सारा टाइम है आप लोगों के पास, ठीक है, काफी सारा टाइम है ये, क्योंकि आप लोगों को भी पता है कि कॉलेज के अंदर जाते हैं हम तो कॉलेज की पढ़ाई बहुत ही कम हो जाती है, ठीक है, सिग्निफिकेंटली रिड्यूस होती है। आप लोग खुद देखोगे कि आप 11 12th में आप इतनी ज्यादा पढ़ाई कर रहे थे, आप वहां जाते हो आप एक घंटे के अंदर आप निकाल सकते हो चीजें सारी सारी, ठीक है, डेली अगर एक घंटा भी आपने कॉलेज की पढ़ाई को दे दिया तो मोर देन सफिशियंट है। तो उसके बाद जो खाली टाइम बचा उसके अंदर क्या करोगे यार, उसके बाद अभी आप फ्रेशर हो, आपको एक्सप्लोर करनी है चीजें। अगर आपको लगता है कि यार ये कंप्यूटर प्रोग्रामिंग मेरे लिए अच्छा है तो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग करके देखो थोड़े दिन, और साथ ही साथ आप जो इन्होंने बताया ओपन सोर्स कंट्रीब्यूशन, दोनों ही बहुत ही अच्छी चीजें हैं, दोनों ही अच्छी चीजें हैं, अभी दोनों चीजों में घुस जाओ, ठीक है, अगर आप फ्रेशर हो तो दोनों चीजों में घुसो और देखो कि कौन सा वाला वर्ल्ड आपको पसंद आ रहा है, ठीक है, कौन सी वाली दुनिया आपसे मैच कर रही है, कौन सी वाली के साथ आप रिदम बना पा रहे हो, और फिर वो चीज आपको अपने आप क्लिक कर जाएगी और उसके साथ आप आगे बढ़ जाओगे, ठीक है। अगर आप यहाँ बात करो कि प्लेसमेंट में मुझे कौन सा ज्यादा हेल्प करने वाला है, तो यार देखो प्लेसमेंट के अंदर फॉर श्योर आपका रेज्यूमे को सिलेक्ट करने के लिए आपका, अगर आप ओपन सोर्स कंट्रीब्यूशन आपने किया होता है तो वो बहुत ज्यादा हेल्पफुल होता है, वहाँ पे आप रेज्यूमे लिख सकते हो कि मैंने ये यहाँ पर काम किया हुआ है। देन कुछ आपके स्टार्टअप्स होते हैं, जो बड़े बड़े स्टार्टअप्स होते हैं उनको तो यही चाहिए होता है कि लोगों को पहले से ही काम आता हो, जिससे कि उनकी ट्रेनिंग पर ज्यादा टाइम हमें ना देना हो, तो उनको तो बहुत ही ज्यादा पसंद आती है वो चीजें जब आप लिखते हो कि मैंने यहाँ पर ओपन सोर्स कंट्रीब्यूशन किया हुआ है। देन आपने अगर कंप्यूटर प्रोग्रामिंग भी की होती है तो आप कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के बारे में डालते हो कि मैंने ये चीजें यहाँ पर की हुई है, ये कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट किया हुआ है, वो भी कंपनीज को काफी अच्छा लगता है। तो दोनों ही अच्छी लगते हैं और कंप्यूटर प्रोग्रामिंग को करने का एक बेनिफिट और हो जाता है कि आप लोगों की डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम्स की नॉलेज अच्छी रहती है, जिससे कि आप इंटरव्यूज के दौरान क्वेश्चंस को अच्छे से आंसर कर पाते हो और जिनके कोडिंग राउंड होते हैं उनको आप बहुत जल्दी आंसर कर पाते हो, ठीक है। उसके अंदर आप क्वेश्चन देखते हो और आपकी एकदम से थिंकिंग स्किल इतनी ज्यादा ब्रॉडन हो जाती है कि आप लोगों को क्वेश्चन का आंसर उसी टाइम देखने लगता है अपने सामने, ठीक है। तो ये सब चीजें हैं आप लोगों को लेकिन डिसाइड करना, आप लोग अगर आप फ्रेशर हो ना तो बहुत ज्यादा टाइम है, दोनों चीजें करो, दो चीजें क्यों, मल्टीपल चीज और भी काफी सारी चीजें सब ट्राई करो, ठीक है, कुछ ना कुछ तो क्लिक करेगा ही आजकल बहुत कुछ है करने को। थैंक यू सर फॉर दैट आंसर। मैं भी कुछ पूछना चाहूंगा कि हाउ टू मेक अ स्मूथ ट्रांजिशन फ्रॉम अ सर्विस बेस्ड कंपनी से लाइक TCL टू अ प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी लाइक Amazon। व्हाट फॉर दैट हम में से काफी लोगों को पता होना चाहिए कि सर्विस बेस्ड कंपनीज होती कौन सी है, ठीक है, काफी ज्यादा बार हमें यही कंफ्यूजन होती है कि सर्विस बेस्ड कंपनीज कौन सी होती है। तो जैसे कुछ दिनों पहले मैं अपने फ्रेंड से बात कर रहा था, उन्होंने मुझे बताया कि अर्बन क्लैप इज ऑल्सो सर्विस बेस्ड कंपनीज, तो सर्विस बेस्ड कंपनी नहीं है वो, सर्विस आपको प्रोवाइड करती है, ठीक है, अर्बन क्लैप सर्विसेज आपके घर पे आके देते हैं लेकिन इट्स नॉट अ सर्विस बेस्ड कंपनी। सिमिलरली जोमेटो वगैरह ये सब भी सर्विस बेस्ड कंपनी नहीं है, तो फिर होती कौन से सर्विस बेस्ड कंपनीज। तो बेसिकली सर्विस बेस्ड कंपनीज क्या होती है, एक कंपनी होती है जो कि काफी सारे एम्प्लॉयज को रखती है अपने पास और दूसरी कंपनीज को सर्विसेज प्रोवाइड कर रही होती है, ठीक है, तो दे डोंट डायरेक्टली कॉन्टैक्ट विद द कस्टमर, ठीक है, जो उनके रियल कस्टमर होते हैं जो आपके कंज्यूमर होते हैं उनसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट नहीं करती, उनका B2B होता है, ठीक है, बिजनेस टू बिजनेस उनका काम होता है, सर्विस दे प्रोवाइड टू अदर बिजनेसेस। तो सपोज करो एक कंपनी है बाहर की, सपोज करो USA कोई कंपनी है जिसको एक अपने काम के अंदर एक छोटा सा टास्क है जो कि उसे करवाना है, लेकिन उसे पता है कि अगर ये छोटा सा टास्क हमने हायर करे लोग देन करवाए तो बहुत ज्यादा हमारा खर्चा होने वाला है, इससे अच्छा इसे हम आउटसोर्स कर देते हैं, ठीक है, दूसरी किसी कंट्री में या फिर दूसरी किसी कंपनी को, तो वो छोटा सा काम कोई और कंपनी बोलेगी ठीक है हमारे पास एम्प्लॉयज हैं, हम इतने एम्प्लॉयज आपको देते हैं और ये एम्प्लॉयज आपका ये वाला काम कर देंगे। यहाँ पे वो देख रहे हो सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं दूसरी कंपनी को, अब ये सर्विस मल्टीपल टाइप की हो सकती है, आप टेक्निकल सर्विस, आप उनकी वेबसाइट्स वगैरह के ऊपर सर्विस दे सकते हो, आप उनको टेस्टिंग वगैरह दे सकते हो, राइट, आपके एनालिटिक्स की सर्विस होती है जिसमें आप कंपनीज के डेटा को लेते हो और कुछ कुछ एनालिटिक्स उसके ऊपर रिजल्ट बताते हो कि ऐसा कुछ आपका ग्रोथ वगैरह कुछ भी हो सकता है, ठीक है, किसी भी टाइप की सर्विस आपके बैंक्स होते हैं, तो ये होती है कंपनीज। और इन कंपनीज के अंदर ये क्या करते हैं, इनको बहुत सारे एम्प्लॉयज की जरूरत होती है, ठीक है, अब ये सर्विस बेस्ड कंपनीज जो है इनको बहुत सारे एम्प्लॉयज की जरूरत होती है क्योंकि इनको बहुत सारे बिजनेस की नीड्स को फुलफिल करना होता है। तो दे यूजुअली व्हाट दे डू इज दे डू मास रिक्रूटिंग, ठीक है, मास रिक्रूटिंग करते हैं ये, तो ये करते क्या है, कॉलेजेस में जाते हैं, कैंपसेस में जाते हैं और अराउंड 50-50, 60-60 इतने ज्यादा स्टूडेंट्स को ये लेके जाते हैं, इतने ज्यादा एम्प्लॉयज को लेके जाते हैं और यहाँ पर यूजुअली जो पैकेज होता है वो लो होता है आपका प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी से, ठीक है, प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी का काम क्या होता है, प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी मतलब एक प्रोडक्ट होता है उनका जो कि डायरेक्टली कस्टमर की नीड को फुलफिल कर रहा था, राइट, तो अर्बन क्लैप का एक प्रोडक्ट है, ठीक है, उनका ऐप या फिर कोई उनकी जो पूरी की पूरी प्रोडक्ट है और उसको वो दे रखा उन्होंने कस्टमर्स को, राइट, जोमेटो है, उबर है, उनका एक प्रोडक्ट है जिससे डायरेक्टली कस्टमर अफेक्ट हो रहा है,
तो ये वो प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज होती हैं। इनके पास इनका खुद का काम होता है, ये दूसरी कंपनी से कुछ आउटसोर्स नहीं करते, खुद के प्रोडक्ट को ही ये ऊपर लेके जाते रहते हैं। तो ये होते हैं प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी, सर्विस बेस्ड कंपनी। आई होप डिफरेंस समझ में आ गया होगा यहाँ पे। तो अब जो क्वेश्चन था वो ये था कि कैसे करके हम ट्रांजिशन कर सकते हैं यहाँ से सर्विस बेस्ड कंपनी से प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी। तो सर्विस बेस्ड कंपनीज जब आती हैं आपके कॉलेजेस के अंदर, तो ज्यादातर चीजें वो देख रही होती है वो ये कि आपका एप्टीट्यूड कितना अच्छा है, तो वो एप्टीट्यूड टेस्ट ले रही होती है, कुछ ग्रुप डिस्कशंस ले रही होती है, देन कुछ कुछ क्वेश्चंस वो पूछ रही होती है टेक्निकल। बट वो टेक्निकल क्वेश्चंस जो होते हैं वो मोस्टली अराउंड आपके लैंग्वेज स्पेसिफिक होते हैं, ठीक है, कि आपको पाइथन लैंग्वेज की नॉलेज कितनी अच्छी है, आपकी जावा लैंग्वेज की नॉलेज कितनी अच्छी है, ठीक है, आपकी लैंग्वेज स्पेसिफिक वो क्वेश्चंस पूछ रहे होते हैं। और बहुत ही इजी क्वेश्चंस उनके मतलब रिलेटेड टू प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी, उनके क्वेश्चंस थोड़े इजियर होते हैं रिलेटेड टू DSNL को। तो इस टाइप के वो क्वेश्चंस पूछ रहे होते हैं क्योंकि उनकी नीड्स उतने में ही फुलफिल हो जाती हैं। और उसके बाद वो आपको पर्टिकुलर ट्रेनिंग दे रही होती हैं कंपनीज, उनकी अराउंड चार चार महीने की, पाँच पाँच महीने की ट्रेनिंग होती है वहाँ पर। वहाँ पर वो चीज़ें आपको सिखाते हैं कि अच्छा इस तरीके से क्लाइंट से डील करनी है, इस तरीके से टास्क है, इस तरीके से डील करनी है। तो वहाँ पर उस टाइप का एक इकोसिस्टम बन जाता है, राइट, जो कि काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल भी लगता है लोगों को, ठीक है, अच्छा हमारे पास पैकेज है, ठीक है, अच्छी जॉब लग गई है, काम भी हमें आता ही है, ज़्यादा माथा पिच्ची नहीं करनी, ठीक है, ये टास्क सुबह करना है, शाम तक खत्म कर देना, इस तरीके का वहाँ पर काम होता है। और वहाँ पर कई लोग काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल भी फील करने आते हैं, कई लोगों को लगता है कि यार कि इट्स टाइम टू चेंज, ठीक है, ऐसे नहीं चलने वाला, इट्स टाइम टू चेंज, लेट्स गो टू प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज। और प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज की डिमांड जो होती है वो ये कि आपके पास डेली कुछ ना कुछ नई एक प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, आपकी प्रॉब्लम कॉपी पेस्ट नहीं होती, प्रॉब्लम्स हमेशा डेली वहाँ पर नहीं आती हैं। अभी कोविड आ गया बीच में, तो कोविड आ गया तो यार अब कैसे कंपनी को चालू रखें, कंपनीज सर्विस हमारी बंद हो रखी है, सर्विसेज गवर्नमेंट ने मना कर रखा है, तब क्या करें, राइट, आपके दिवाली आ गई तो कुछ नए ऑफर वगैरह देने हैं, मल्टीपल अलग अलग चीज़ें, नई सिटी में लॉन्च करना है, कुछ भी करना है, ठीक है, मल्टीपल अलग अलग प्रॉब्लम्स उनके पास डेली की आती हैं, उनको टैकल करना है, राइट। तो वहाँ पर उनको ऐसे लोग चाहिए होते हैं जो इनकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो। तो एक चीज़ जो मैं कहूँगा प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल अच्छी करने के लिए, विच इज डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम्स, ठीक है, इनको इनके ऊपर पकड़ अच्छी होनी चाहिए आपकी, अगर इनके ऊपर अगर आपकी पकड़ अच्छी है तो ये आप रियल वर्ल्ड में भी बहुत ज़्यादा यूज होते हैं, ठीक है, ये थ्योरेटिकल चीज़ें नहीं है, DSNL इज नॉट थ्योरेटिकल, आप कंपनीज में जाते हो आप वहां पर देखते हो उनको यूज होते हुए, ठीक है, मल्टीपल जगहों पर यूज होते हैं, अगर बैकग्राउंड में यूज हो रही होती है, कई बार आप डायरेक्टली नहीं कर रहे होते लेकिन हाँ यूज होती है वो चीजें, ठीक है, ग्राफ्स वगैरह आप पढ़ रहे हो आपको लगता है यार ये कहां यूज होगा, लेकिन एक्चुअली ये यूज हो रहे हैं कंपनीज के अंदर, और उस टाइप के लोगों ने चाहिए होते हैं। तो वहां पर यार जाना है आपको, तो आप लोगों को अपनी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल को इम्प्रूव करना है, ठीक है, तो आपका जो एप्टीट्यूड टेस्ट वगैरह दिया था आपने वहां पर, उससे निकल के आपको DSLGO इन सब के बारे में सोचना स्टार्ट कर देना है, राइट। अपने कुछ कुछ टॉपिक्स होते हैं जो कि वो पूछे जाते हैं वहाँ पर, जो कि आपके होते हैं डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम DBMS, राइट, आपका SQL के बारे में आप लोगों को थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए, देन आप लोगों की नेटवर्किंग, देन आपके ऑपरेटिंग सिस्टम, ये सारे के सारे टॉपिक्स भी आपको करने हैं, स्टार्ट करने हैं। और उसके बाद आप लोगों का यहाँ पर थोड़ा सा मुश्किल भी हो सकता है क्योंकि आप ऑलरेडी एक जॉब कर रहे हो, राइट, आप एक ऑलरेडी सर्विस बेस्ड कंपनी में अपना काम कर रहे हो, आपका डेली वर्क हो रहा है, बट वहाँ पर आपको अगेन अगर आपको एक एक्स्ट्रा माइल जाना है तो आपको वहां पर एक एक्स्ट्रा एफर्ट भी डालना पड़ेगा। तो डेली का थोड़ा सा टाइम निकालो और ये सारी चीजें रिवाइज करना स्टार्ट कर दो। अगेन भाई कोई कोर्स ले सकते हो आप, ठीक है, कोई ऑनलाइन कोर्स हो, फ्री हो, पेड हो, फर्क नहीं पड़ता, आप लोगों को वो कोर्स लेना है डेली, उसमें कंसिस्टेंसली आपको क्वेश्चन सॉल्व करने, अपनी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल को इम्प्रूव करना है, और धीरे धीरे आप लोगों को मतलब इनफ अपना कर लेना कि हाँ अगर मेरे से इंटरव्यू आएगा तो मैं इसको क्रैक कर सकता हूँ। उसके बाद अगेन साइड बाय साइड आपको अपना लिंक्डइन वगैरह भी पूरे टाइम रखना है, जिससे कि आप किसी से रेफरल वगैरह मांग सको या फिर अपना प्रोफाइल इतना स्ट्रॉन्ग कर लो कि उनकी जब ओपनिंग आए तो आप वहां पर अप्लाई कर सको, देन आप क्रैक कर सकते हो, ठीक है। लेकिन यह है कि आपको चांसेस कम मिलेंगे, तो जब चांस मिलेंगे ना तो उसको इतनी अच्छी तैयारी कर लेने की हाँ मैं फोड़ सकता हूँ उसको, ठीक है। तो तैयारी अच्छे से करके जानी है क्योंकि काफी बार कंपनीज में, मैं बताना नहीं चाहता, बट ठीक है, कंपनीज के अंदर काफी ज्यादा स्टीरियोटाइप भी होता है कि सर्विस बेस्ड कंपनीज से आ रहा है, ठीक है, तो क्वेश्चन वो फिर थोड़ा दिखता है वहां पर इंटरव्यूज के दौरान। तो वहां पर आपको यार वो स्टीरियोटाइप तोड़ना है कि मैं तैयारी करके आया हूँ, ठीक है, और पूछो क्या पूछना है, तो इस तरीके की प्रिपरेशन करके ही वहाँ पे आपको जाना है अंदर। गुड क्वेश्चन, थैंक यू सो मच फॉर आंसरिंग दैट क्वेश्चन। व्हाइल वी आर ऑन द टॉपिक ऑफ इंटरव्यूज एंड CVs, वुड यू से दैट इंटर्नशिप्स अंडर रिलेटिवली स्मॉलर कंपनीज लाइक इंटर्नशाला आर वर्थ इट, और लाइक शुड वी फोकस मोर ऑन आवर प्रोजेक्ट्स अंडर द स्टफ? ओके, ठीक है, तो क्वेश्चन है कि इंटर्नशिप्स करनी चाहिए या फिर प्रोजेक्ट्स वगैरह करने चाहिए
for placements, I guess. My question yahan pe thoda sa drop off ho gaya. Yes, to get a better CV for placements and interviews. Got it. ठीक है, तो resume build करना है, तो क्या चीज वहां पर ज्यादा अच्छी लगेगी? Internships दिखेगी अच्छी या फिर हमारे खुद के projects दिखेंगे? देखो होता क्या, दोनों ही चीजें बहुत अच्छी है, ठीक है, लेकिन इंटर्नशिप थोड़ा सा एक एज ले लेगा, क्योंकि इंटर्नशिप आप करते हो तो कंपनीज को दिखता है कि इस बंदे को ऑलरेडी पता है किस तरीके से काम होता है, ठीक है, तो अगेन वहां पर आपको ट्रेनिंग में कम टाइम स्पेंड करना पड़ेगा। अब जैसे आप कंपनीज में जाते हो, कॉलेज से फ्रेश आउट निकल के जाते हो, आप लोगों को नहीं पता काफी सारी चीजें, जैसे गिट क्या होता है, गिटहब क्या होता है, किस तरीके से मीटिंग्स होते हैं, स्क्रम मीटिंग्स क्या होती है, राइट, ये सब चीजें आपको नहीं पता होता, आप वहां पर जाकर सीखते हो। लेकिन अगर आप ऑलरेडी एक इंटर्नशिप कर रहे हो तो वहां पर उनका ये डेली का रूटीन होता है, ठीक है, ये डेली का रूटीन होता है, गिट एंड गिटहब पता होना चाहिए, तो ये सारी चीजें आप लोगों को पहले से पता होती हैं, तो कंपनीज को भी कम टाइम स्पेंड करना पड़ता है आप लोगों के ऊपर, ठीक है। तो अगर आप लोगों को ऑलरेडी पता है ये सारी चीजें, अगर आपने इंटर्नशिप कर रखी है, तो वो एक अलग एक एज ले लेता है। लेकिन एक और जो चीज होती है वो ये आपके रेज्यूमे की बात होगी, जो आपने पूछा कि सीवी को इम्प्रूव करना है तो क्या चीज अच्छी होगी। हाँ, एक अच्छी कंपनी में अगर आपने एक इंटर्नशिप कर रखी है तो दैट्स मोर बेनिफिशियल देन आपने जो प्रोजेक्ट्स बना रखे हैं। प्रोजेक्ट्स की भी इंपॉर्टेंस होती है, प्रोजेक्ट्स भी आपको दिखाते हैं कि हाँ, आपने चार साल बैठ के बस मजे नहीं किए कॉलेज के अंदर, आप लोगों ने एक्चुअली कुछ किया, आप लोग किसी चीज में पैशनेट हो। लेकिन अगेन वही यहाँ पर यार, अगेन यही कि आपका फिर वो कॉलेज के बेसिस पे आपको जज करने लगेंगे। अगर आपका एक टीयर थ्री कॉलेज होगा तो आई थिंक वो आपको इतना ज्यादा प्रेफर ना करें ओवर एट टीयर ए कॉलेज। तो अगर ऑल इन जाना ही है तो फिर एक अच्छी इंटर्नशिप डालो, उसके अंदर कुछ प्रोजेक्ट्स वगैरह डालो, तो सब चीजें डाल के आप एक अच्छा, मतलब जिसे हम परफेक्ट रेज्यूमे कह सकते हैं, वो होता है। बाकी अगर रेज्यूमे से हटके हम इंटरव्यूज की बात करें, तो इंटरव्यूज के अंदर क्या होता है, वो आप लोगों से क्वेश्चंस पूछने जाते हैं। क्वेश्चन वो किस तरीके से पूछने जाते हैं, आप लोगों की प्रीवियस एक्सपीरियंसेस, मतलब जो आपने प्रीवियसली काम किया है उसके ऊपर वो क्वेश्चंस पूछने जाते हैं। तो अगर आपने इंटर्नशिप की थी तो आपके प्रीवियस इंटर्नशिप्स के अंदर जो प्रोजेक्ट्स थे उनके बारे में बात करेंगे कि आपने ये चीज क्यों करी, आपने ये चीज कैसे करी। तो अगर वो चीज आपको नहीं पता होगी तो वहां पे आप लोगों के लिए एक रेड फ्लैग है। सिमिलरली जो आपने प्रोजेक्ट्स बना रखे हैं प्रीवियसली, वो उनके बारे में बात करेंगे। अगर आपने इंटर्नशिप नहीं करी, नॉर्मल प्रोजेक्ट्स बनाए, कि आपने प्रीवियस प्रोजेक्ट जो बनाया था वो किसमें क्या किया था, कैसे किया था, तो इंटरव्यूज के अंदर तो उनको प्रीवियस जो आपने काम किया था उसके बारे में बात करनी है। तो आपके चाहे इंटर्नशिप हो चाहे प्रोजेक्ट्स हो, डजंट रियली मैटर, ठीक है, दोनों ही उनके लिए सेम है, क्योंकि उनको बातें करनी है आप लोगों ने प्रीवियसली क्या काम किया उसके ऊपर। बट हाँ, रिज्यूमे के अंदर मैटर करता है थोड़ा सा, ठीक है। तो इंटर्नशिप अगर आपने कर रखी हो, टू आंसर योर क्वेश्चन, थोड़ा सा एक एज मिलता है। Sir, do MNCs prefer a good CGPA of a student or do they prefer the skill set of the student? Like even if his her CGPA is not that great. Okay, so basically होता क्या यार? मुझे college के अंदर जब तक मैं था तब तक मुझे ये लगता था कि बड़ी-बड़ी companies को फर्क नहीं पड़ता आप लोगों की percentage कितनी आ रखी है, right? क्योंकि आप लोगों के पास स्किल सेट है, आप लोगों ने एक लैंग्वेज सीख रखी है, आप लोगों के पास अच्छी आप लोगों की डेटा स्ट्रक्चर की नॉलेज है, देन आपकी कंप्यूटर प्रोग्रामिंग भी अच्छी हो रखी है, राइट, ऐसा कुछ है। कॉलेज में कंपनीज आ रही है, मैं दोनों की बात करूंगा, ऑन कैंपस की भी ऑफ कैंपस की भी। तो ऑन कैंपस कंपनीज आ रही हैं और उन लोगों का आते ही क्या क्राइटेरिया है कि हमें सीओई और आईटी वाले बंदे चाहिए या फिर सीओई आईटी ईसी वाले बंदे चाहिए, और ऐसे लोग चाहिए जिनकी परसेंटेज 70 प्लस है, ठीक है, 70% प्लस है। कुछ आ रही है कंपनी जिनको चाहिए कि 75% प्लस है, कुछ आ रही है जिनको 65% प्लस चाहिए। मेरे कुछ फ्रेंड्स थे जिनकी 60 थी और वो इन कंपनीज के अंदर बैठ भी नहीं सकते थे, राइट, तो ये ऑन कैंपस का हाल था इन एनएसयूटी, और ऐसा डीटीयू के अंदर भी होता है, ऐसा काफी सारे कॉलेजेस में होता है, क्योंकि कंपनीज यार सबको नहीं बिठाना चाहती, वो चाहते हैं कि फिल्टर आउट करने लग जाए, ऊपर से थोड़ा बहुत फिल्टर आउट करने लग जाए, क्योंकि उनको भी चाहिए यार ऊपर ऊपर के बंदे चाहिए उनको भी, ठीक है। तो किस तरीके से फिल्टर कर रहे हैं वो, तो उनको यही दिखता है कि ठीक है परसेंटेज के बेसिस पे फिल्टर करना स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि दैट्स मोर इजी फॉर अस। मेरे पास भी अवन क्लैप में था मैं, तो मेरे पास मेरा मैनेजर का कॉल आता है, ठीक है, रियल चीज है, पता नहीं बताने चाहिए कि नहीं, तो वो आते हैं, वो कहते हैं कि यार अनुज तुम्हारे कॉलेज में किस तरीके से फिल्टर हो रहे होते हैं। तो मैंने उनको बताया कि सबसे पहले वो परसेंटेज के बेस पर फिल्टर करती हैं कंपनीज, देन एक हैकर रैंक पर टेस्ट होता है और उसके अंदर से भी फिल्टर करती हैं, देन उनके इंटरव्यूज ले जाते हैं। तो वो मेरे से पूछते हैं, अच्छा कितने परसेंटेज पर फिल्टर करना चाहिए आप बताओ। तो मैं बोला, ये मेरे से मैं पूछूं ये वाला क्वेश्चन मैं कैसे बता सकता हूँ इसको, क्योंकि मैंने देखा था किस तरीके से बच्चों का दिमाग खराब होता था, 60% आ रखे, बट इतनी अच्छी तैयारी कर रखी, इतने अच्छे स्किल्स हैं उनके पास, बट स्टिल दे कांट अप्लाई, क्योंकि कॉलेज वालों ने कंपनीज ने रूल बना रखा है। तो हाँ, ये होता है, आप लोगों को अपनी परसेंटेज सीजीपीए एग्रीगेट जो भी है उसको एज हाई एज पॉसिबल रखना होता है चारों साल तक, ठीक है, कभी भी नीचे नहीं आने देना, और टू बी सेफ हमेशा 75 प्लस तो रखो ही उसे, 75% प्लस, बट जितना हाई रख सकते हो उतना ज़्यादा फायदा रखता है। अच्छा, एक और चीज़, ये
एक और बात होती है कंपनीज के अंदर, वो ये कि कंपनीज के पास सपोज करो एक बंदे की वैकेंसी है, ठीक है, और उनके पास फाइनली दो बंदे चले आते हैं और दोनों ही फाइनल राउंड तक पहुंच चुके हैं, अब उन्हें एक बंदा चाहिए कोई एक, तो वो क्या करते हैं, देखते हैं जिसकी परसेंटेज ज्यादा उसे ले लेते हैं। ऐसा हुआ है, एक कंपनी ने किया था, तो ऐसा होता है, ऐसा होता है, राइट। दो लोग उनको दिख रहे हैं तो उन लोगों को नहीं पता, उनके पास तराजू नहीं है कोई तोलने के लिए, तो वो उसी तराजू पर तोलते हैं कि ठीक है जिसकी परसेंटेज ज्यादा होगी उसको उठा के ले आते हैं। तो आप लोगों के जब आप लोग बैठ जाते हो कंपनीज के अंदर, देन उसके बाद उस कंपनी के इंटरव्यूज को भी दे रहे होते हो, तब भी कंपनीज हो सकता है आप लोगों को रिजेक्ट कर दें क्योंकि आपकी परसेंटेज अच्छी नहीं थी। अच्छा, ये हुई आपकी कंपनीज की बात। और हाँ, दोनों ही आपके स्टार्टअप्स हो गए चाहे बड़ी कंपनीज होगी, एमएनसीज हो गई, सेम होता है दोनों के अंदर। एमएनसीज थोड़ा कम करती है, एमएनसीज क्या करते हैं, बोलते हैं कि ठीक है, जैसे माइक्रोसॉफ्ट ने क्या किया था, माइक्रोसॉफ्ट ऐसा करते हैं कि 60+ परसेंटेज जिसके है, देखो उसने भी 60% बोला है, 60% प्लस जो भी लोग हैं जिस भी ब्रांच के, वो सबके सब आ जाओ। वहीं कुछ और बड़ी बड़ी एमएनसीज थी जो बोलती है कि 75+ चाहिए और सिर्फ दो ब्रांचेस चाहिए हमें, ये बड़ी बड़ी एमएनसीज। और स्टार्टअप्स भी ये करते हैं, स्टार्टअप्स तो और ज्यादा ये कर रहे होते हैं कि 70+ जो भी हैं और ये दो तीन ब्रांच ऊपर की यही लोग बैठ सकते हैं, अगेन ये होता है। अब ऑफ कैंपस आप जा रहे होते हो, तो ऑफ कैंपस जब आप जाते हो तो आप लोगों के पास काफी सारे रेज्यूमे आ रहे होते हैं कंपनीज के पास, राइट। और कंपनीज को कई बार नहीं पता कुछ कॉलेजेस के बारे में कि यार ये कॉलेज कैसा है, मतलब जो रिक्रूटर होते हैं वही होते हैं जिन फर्स्ट पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट वही होता है रेज्यूमे के लिए, राइट। उसको नहीं पता कि किस तरीके से कौन सा कॉलेज है, कितना अच्छा इसका एनवायरमेंट है, कितना ज्यादा इसकी रैंक ऊपर आई है नीचे आई है, कोई फ्रेम ऑफ रेफरेंस ही नहीं है। तो वो क्या करते हैं उस टाइम पर देखने जाते हैं आप लोगों की परसेंटेजेस को कि ठीक है इस बंदे की परसेंटेज कितनी थी उस टाइम पे। तो मैटर करता है यार, डिफरेंट डिफरेंट जगहों पर मैटर करता है। तो ऐसा नहीं है कि आप लोगों को अपनी स्किल सेट ही इंप्रूव करनी है, परसेंटेज को फर्क मतलब नहीं पड़ता, परसेंटेज का फर्क पड़ता है कंपनीज को। तो आप लोगों को अगर कोई बोलता है कि परसेंटेजेस को रहने दो, स्किल सेट इंप्रूव करो, तो नहीं, परसेंटेज हमेशा अपनी एज हाईएस्ट पॉसिबल रखनी है, साइड बाय साइड आपको स्किल सेट भी इंप्रूव करनी है। और कॉलेज के अंदर परसेंटेज इंप्रूव करना इतना मुश्किल काम नहीं है, ठीक है। काफी सारे लोग मैं जानता हूँ जिन लोगों की काफी अच्छी परसेंटेज आ रखी है और वो सिर्फ कॉलेज से दो दिन पहले, मतलब एग्जाम से दो दिन पहले, तीन दिन पहले पढ़ गए। ये नहीं कर रहा मैं, ऐसा आप लोगों को करना चाहिए, आप लोग डेली करो, डेली रिवाइज करोगे तो एंड में प्रेशर नहीं पड़ेगा, बट इंजीनियर्स की टेंडेंसी यही होती है ज्यादातर कि लास्ट में ही पढ़ाई करेंगे। परसेंटेज हाई एज पॉसिबल रखो अपने। हेलो भैया। यस भैया, आई एम फ्रॉम ट्रीपीले डिपार्टमेंट फ्रॉम एसआरएम यूनिवर्सिटी। भैया, हाउ आई क्रैक द Amazon इंटरव्यू? Amazon के इंटरव्यू कैसे क्रैक करना है? ओके, तो यार सबसे पहले तो आप लोगों के अगेन वही डीएसएन एल्गो की नॉलेज को अपने इम्प्रूव कर लेनी है, ठीक है। और जो उनके फेवरेट डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम्स है किसी भी कंपनी, Amazon को फिलहाल रखते हैं साइड, किसी भी कंपनी के बारे में बात कर लेते हैं। किसी भी कंपनी को अगर आपको क्रैक करना है तो सबसे पहले उनके देखो फेवरेट डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम्स कौन से हैं। होता है क्या कि कंपनी ना जिस टेक स्टैक के ऊपर काम कर रही होती है ना, उनके इंटरव्यूअर्स को उन्हीं टेक स्टैक के ऊपर जो डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिथम रिवॉल्व कर रहे होते हैं उन्हीं के बारे में क्वेश्चंस पूछने में मजा आता है, ठीक है। तो कोई कंपनी अगर बहुत ज्यादा ग्राफ्स के ऊपर काम कर रही होती है, उनके बैकएंड में कहीं ग्राफ लगा, तो ग्राफ्स के बारे में ज्यादातर बातें करते हैं, ट्रीज को पकड़ने ले आते हैं। कुछ कंपनीज को दिखते हैं यार वो स्ट्रिंग्स के अंदर बहुत ज्यादा काम कर रहे होते हैं, राइट। तो वो स्ट्रिंग्स के क्वेश्चन उनको, क्योंकि उनको डेली बेसिस पे क्वेश्चन दिख रहे होते हैं रियल लाइफ में, तो वो उस टाइप के क्वेश्चन पूछना स्टार्ट कर देते हैं आप लोगों से। तो होता है कुछ कुछ पर्टिकुलर सेट्स बन जाते हैं हर एक हर कंपनी के, और वो पता कैसे चलेंगे हमें, वो पता चलेंगे हमें प्रीवियस इंटरव्यूज एक्सपीरियंसेस से। प्रीवियस इंटरव्यू एक्सपीरियंसेस देखो कंपनीज का कि वो क्या चीज ज्यादा प्रेफर करती हैं और उस चीज को अच्छे से मास्टर करो। आप मैं ये नहीं कह रहा सारी सारी चीजें एक साथ से मास्टर करो, लेकिन हाँ जो वो चीजें पूछ रही हैं उस चीज को अच्छे से मास्टर करो, ठीक है। तो पता करो जैसे Amazon जो होती है, मैं Amazon का बताता हूँ, तो वो ज्यादातर आपके एरेज के क्वेश्चन, राइट, आपके स्ट्रिंग के क्वेश्चन, आपके गेम थ्योरी क्वेश्चन, इस टाइप के क्वेश्चन को ज्यादा पूछ रही होती है। तो स्टैक क्यूज लिंक्ड लिस्ट ये सब आ गया इसी कैटेगरी के अंदर। बट कुछ कंपनीज होती हैं जैसे कि आपकी गोल्डमैन है, तो वो आपकी ट्रीज के बारे में, आपके ग्राफ्स के बारे में इस टाइप के क्वेश्चन पूछती हैं। मल्टीपल कंपनीज का अलग अलग होता है, तो हर कंपनी के प्रीवियस देखने हैं आपको और उसको अच्छे से तैयारी करनी है। देन एक और चीज जो Amazon को बहुत ज्यादा पसंद है वो है उनके लीडरशिप प्रिंसिपल्स। तो Amazon के अंदर कुछ 14 लीडरशिप प्रिंसिपल्स हैं और वो चाहते हैं कि हर बंदा एक लीडर हो, हर बंदे को कंपनी के अंदर एक लीडर बना दो, मतलब हर बंदे को एक चीज असाइन कर दो कि ये तुम हो, तुम इसके ओनर हो और बस कोई भी क्वेश्चन आएगा इससे रिलेटेड तो तुम्हें पता होना चाहिए, ठीक है, यू आर सपोज टू नो दिस। ये बना देते हैं, इस टाइप की एक मेंटेलिटी रखी है कंपनीज के अंदर और इससे वो हर एक बंदे को एक लीडर बना देते हैं। तो लीडरशिप प्रिंसिपल्स वो आप लोगों के अंदर ढूंढने का ट्राई करते हैं कि आप लोगों ने प्रीवियसली पास्ट में क्या चीजें की थी जिससे कि आपको वो लीडरशिप के प्रिंसिपल, जो 14 लीडरशिप प्रिंसिपल्स हैं, आप लोगों को पढ़ लेने चाहिए, ठीक है, एक बार देख लेना जाके, आपको ज्यादा मुश्किल नहीं है। तो उनके बारे में वो चीजें पूछेंगे आपसे पास्ट में कि आपने, अच्छा इस लीडरशिप प्रिंसिपल के अराउंड बताओ
कि आपने ये चीज पास्ट में कभी की थी कि नहीं की थी, लाइक कस्टमर सेंट्रिक है वो, तो कस्टमर सेंट्रिक आपने कोई काम किया था कि नहीं किया था, मल्टीपल क्वेश्चंस होते हैं, तो आप वो जाके देख सकते हो. तो प्रीवियस कंपनी एक्सपीरियंसेस, देन आपके लीडरशिप प्रिंसिपल्स फॉर अमेज़न, ये एक इंपॉर्टेंट है. थैंक यू सो मच फॉर आंसरिंग द क्वेश्चंस सो पेशेंटली सर. सर हम तो बैठे रहेंगे, आप अगर और आंसर कर सकते हैं तो. वी हैव अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस, वी हैव अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस इन द चैट, इन द फॉर्म, एवरीवेयर, बट आई कैन सी दैट. Let's extend for 10 more minutes, okay? So 6:15 तक करते हैं, cool? Yeah, cool. Hello, भैया. भैया मेरा क्वेश्चन ये है कि क्या हम दो लैंग्वेजेस पैरेलल लर्न कर सकते हैं? कि फॉर एग्जांपल कि मैं अभी फ्रेशर हूँ, तो क्या मुझे दो लैंग्वेजेस एक साथ करनी चाहिए? ठीक है, गुड क्वेश्चन. तो ये वाला क्वेश्चन एक्चुअली बहुत ज्यादा फेमस क्वेश्चन कहूंगा मैं, क्योंकि मेरे पास काफी बार आया है ये क्वेश्चन. तो हाँ, आप लोग दो चीजें लैंग्वेजेस कर सकते हो, लेकिन दो लैंग्वेजेस करनी क्यों है? जैसे कि आप लोगों को किसी से बातें करनी है, लाइक मैं आप लोगों से बातें कर रहा हूँ तब से, ठीक है, तो प्रॉपर मैं हिंदी में बात कर रहा हूँ आप लोगों से, ठीक है, और बात आप लोगों तक पहुंच भी जा रही है, आप लोग मेरी बातें समझ पा रहे हो, राइट. किसी और से कभी बात करनी होगी, ठीक है, तो उससे उस लैंग्वेज बात करूंगा, तो कम्युनिकेट हो जाना चाहिए, राइट. तो प्रोग्रामिंग भी ऐसे ही है. प्रोग्रामिंग में क्या है, आप लोग अपने कंप्यूटर को कम्युनिकेट कर रहे हो अपने इंस्ट्रक्शंस की, ठीक है, मैं ये बताऊंगा देखो इस चीज में काम करना है उसे, तो वो एक लैंग्वेज से भी समझ जाता है, ठीक है. अगर आप उसको जावा में दोगे इंस्ट्रक्शंस तो वो जावा में भी समझ जाएगा, सेम उसको ए प्लस बी करने को बोले वो सी के अंदर सी में समझ जाएगा, पाइथन में समझ जाएगा, राइट. तो पैरेलली ना करके आप क्या चीज कर सकते हो, वो ये कि एक लैंग्वेज करो अच्छे से, ठीक है, थोड़ा सा उसके अंदर अच्छा, थोड़ा मतलब इतना कर लो कि हाँ उसके अंदर आप क्वेश्चंस वगैरह सॉल्व कर पा रहे हो, उसके बाद आप दूसरी लैंग्वेज को बड़ी इजीली पिक कर पाओगे. तो मेरे एक्सपीरियंस में तो यही यार, मुझे अराउंड 8 या 9 अराउंड लैंग्वेजेस आती हैं, और वो लैंग्वेजेस में इसीलिए आती हैं क्योंकि एक लैंग्वेज अच्छे से कर ली थी तो बाकी सारी लैंग्वेजेस भी उसी के अराउंड ही घूमती हैं. हर लैंग्वेज के अंदर सेम ही सिंटैक्स अलग अलग होता है, सेम ही कंसेप्ट होता है, इट्स ऑल अबाउट सिंटैक्स, बस थोड़ा सा सिंटैक्स अलग होता है, बाकी सब बात तो एक ही करना चाहती हैं. अलग अलग फ्रेमवर्क बने हुए हैं, अलग अलग चीजें आजकल निकल के आ रही हैं, एक एंड्रॉइड ऐप है, एक iOS ऐप है, इसलिए दो अलग अलग लैंग्वेजेस हैं, तो दोनों ही सीखनी पड़ेंगी अगर दोनों चीजों में काम करना है तो. लेकिन काम तो दोनों में सेम हो रहा है, यहाँ भी फेसबुक है, यहाँ भी फेसबुक है, राइट. काम तो दोनों में सेम हो रहा है, बस लैंग्वेज अलग करनी पड़ रही है क्योंकि दो अलग अलग चीजें हैं. तो एक चीज अच्छे से करो, देन दूसरी चीज आप बहुत इजीली पिक कर पाओगे, ठीक है. तो आप फ्रेशर को आई थिंक मैं आपको बोल सकता हूँ कि हाँ दोनों के दोनों पैरेलली ट्राई कर सकते हो, लेकिन फिर भी एक चीज अच्छे से करो, दूसरी चीज आपको फिर और जल्दी होगी. मतलब ऐसा है, पैरेलली दो कर रहे हो ना, तो अगर एक मंथ लग रहा है पैरेलली करने में दोनों चीजें साथ साथ, मतलब 15-15 दिन आप ऐसे डिवाइड कर रहे हो ना, तो 20 दिन में आप मतलब 10 दिन में एक लैंग्वेज 10 दिन में दूसरी लैंग्वेज कर लोगे, तो 20 दिन में हो जाएगा. ये मैं मतलब ऐसे ही बता रहा हूँ, जरूरी नहीं है 30 दिन में हो जाएगा, बट ठीक है, एक लैंग्वेज करने के बाद दूसरी लैंग्वेज सीखना ज्यादा आसान होता है बजाय आप दोनों पैरेलली कर रहे हो. थैंक्स भैया. हेलो भैया. हेलो भैया, मेरा एक क्वेश्चन था. हेलो भैया, एक क्वेश्चन था मेरा. भैया करंटली आई एम इन क्लास 12 कॉमर्स, अब मुझे कॉमर्स के बाद बीसीए करना है, तो भैया BCA आफ्टर कंप्लीटिंग माय BCA आई एम गोइंग टू परस्यू MCA मास्टर इन कंप्यूटर एप्लीकेशन. तो भैया मेरा क्वेश्चन था कि भैया कैसे प्रिपरेशन करें BCA से, मतलब बिगिनिंग कॉलेज से BCA से कैसा प्रिपरेशन करें कि हम ये Amazon, Google ये सब कंपनी को हम क्रैक कर सके, क्योंकि भैया जी भैया बोलिए. हाँ तो अगेन देखो BCA सिमिलर ही कहूँगा यार, BCA के अंदर भी सिमिलर ही चीजें पढ़ाते हैं, मतलब थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है आपकी कंप्यूटर प्रोग्राम, क्योंकि देखो कंपनीज को फर्क नहीं पड़ता कई बार, जैसे अमेजोन है उसको फर्क नहीं पड़ता आप लोग BCA से हो या BSc से हो या BTech से हो, राइट. उनको फर्क पड़ता है कि जो चीज़ें उन्हें पूछनी है उन चीज़ को आप आंसर कर पा रहे हो कि नहीं. अगर एक बार आप उनके इंटरव्यूज के अंदर घुस गए किसी भी तरीके से, तो उसको फर्क नहीं पड़ेगा कि इस बंदे ने पहले BCA करी थी कि नहीं, क्योंकि इंटरव्यू का काम है क्वेश्चन पूछना, आपका काम है क्वेश्चन का आंसर करना. तो जो वो क्वेश्चन पूछना आपका, जो चीज़ें वो आपसे पूछना है, वो चीज़ें आप लोगों ने तैयार कर रखी हैं तो इनफ है. और जो चीजें मैं बता भी चुका, काफी सारी चीजें आपको DSL को, देन कुछ कुछ और भी टॉपिक्स हैं, राइट, आपके ऑपरेटिंग सिस्टम, आपका DBMS, आपका नेटवर्किंग, ये सब चीजें आप लोगों को पैरेलली पढ़ते रहना है, और फर्क नहीं पड़ता आप लोग BCA कर रहे हो, आप BSc कर रहे हो, आप BTech कर रहे हो, सब चीजें कंप्लीट एक ही चीज है, राइट, तो इसलिए क्रैक कर सकते. थैंक यू भैया, बस एक बार इंटरव्यू पाना है. हेलो भैया, थैंक यू भैया. गुड इवनिंग भैया. भैया मेरे को ये पूछना था कि
जैसे मैं अभी फ्रेशर हूँ बीएससी में, कंप्यूटर साइंस ऑनर्स कर रहा हूँ मैं, और मैंने जावा पाइथन और सीपीपी तीनों लैंग्वेजेस में बेसिक सीखे हुए हैं। तो मेरे को कोई एक कंटिन्यू करनी चाहिए या फिर मुझे लाइक कोई गेम डेवलपमेंट, एंड्रॉयड डेवलपमेंट या फिर मशीन लर्निंग इनकी तरफ मुझे एडवांस करना चाहिए। मैं साथ में यूट्यूब पे भी काम करता हूँ, लाइक मेरा भी एजुकेशनल चैनल है, तो मुझे उसको ग्रो करना चाहिए या फिर क्या मेरे पास कौन सा जो है वो बेटर ऑप्शन होगा टू गो विद। श्योर सबसे पहले तो यार बहुत ही अच्छी बात है, जैसा मैंने आपको पहले बताया था कि एक स्किल अक्वायर करनी है, साथ में एक स्किल नहीं तो साथ में कुछ ना कुछ काम तो करना ही है। अगर काम नहीं कर पा रहे तो वो स्किल पे काम करो एटलीस्ट, ठीक है। और वो चीज़ यहाँ पर अंकित कर ही रहा है, तो ऑलरेडी एक आपका यूट्यूब चैनल है, तो आप साइड बाय साइड कुछ चीज़ कर रहे हो जो कि बहुत ही अच्छी चीज़ है, ठीक है। मैं आप लोगों को इनकरेज हमेशा करूंगा कि साइड बाय साइड कुछ चीज़ करती रहनी चाहिए आपको। होता है क्या यार, साइड बाय साइड कोई चीज़ चलती रहती है ना आपके, तो आपका दिमाग बहुत ज़्यादा फ्रेश फील करता है। आप लोग नॉर्मल पढ़ाई, अगर एक बंदा पूरे दिन पढ़ाई करता रहे पढ़ाई करता रहे पढ़ाई करता रहे तो उससे नहीं होगी, कुछ देर बाद वो बोर हो जाएगा और मल्टीपल चीज़ें उसके दिमाग में आने लग जाएंगी। लेकिन साइड बाय साइड आप थोड़ा पढ़ाई करो, देन आप लोग का जो साइड में काम चल रहा है उस पर काम करो, देन आप पढ़ाई करने आओगे तो आप लोगों को दिखेगा एक फर्क, दिखेगा आप लोग एक अलग एनर्जी के साथ पढ़ रहे होगे, राइट। आप लोग पढ़ाई करते चलोगे ना आपका ग्राफ ऊपर जाएगा, देन कुछ देर बाद ना स्टेगनेंट हो जाएगा या फिर हो सकता है कम भी होने लग जाए। वहां पे आप उसको छोड़ के कुछ और काम करो, देन आप देखोगे थोड़ा सा और ऊपर जाने लग जाएगा वो पढ़ाई वाला ग्राफ भी, फर्क पड़ता है। साइड बाय साइड जो आप कर रहे हो बहुत ही अच्छी चीज है। और जैसा आपने क्वेश्चन पूछा कि तीनों लैंग्वेजेस में से कौन सी लैंग्वेज पिक करनी चाहिए या फिर कोई एक लैंग्वेज पिक करनी चाहिए या फिर कुछ एक अलग फील्ड में घुस जाना चाहिए, तो मेरे हिसाब से तो यार एक लैंग्वेज पकड़ो कोई भी और उसके साथ फील्ड में घुस जाओ किसी, ठीक है। तो दोनों ही चीजें आंसर हो रही है यहाँ पर। अगर आप जावा चूज करते हो तो आप आई थिंक एंड्रॉयड में घुस सकते हो या फिर आप बैकएंड के अंदर घुस सकते हो स्प्रिंग फ्रेमवर्क के अंदर, राइट। अगर आप पाइथन पिक करते हो तो आप मशीन लर्निंग में घुस सकते हो। तो आप लोगों को आपको देखना है कि किस चीज में आपको घुसना है, और सारे सारे फील्ड बहुत अच्छे हैं। अगर ये चीज सोचने में टाइम मत लगाना कि कौन सी वाली चीज पिक करूं, राइट। बहुत टाइम निकल जाता है इसके अंदर, काफी लोगों का टाइम वेस्ट होता है ऐसा। घुस जाओ किसी भी चीज के अंदर घुस जाओ, और अगर वो चीज अच्छी लग रही तो ठीक है दूसरी चीज करने लगेंगे बाद में। खुद रियलाइज होता है यार कि इस चीज में मुझे मन नहीं लग रहा, ये चीज मेरे लिए नहीं है, ठीक है, तो आप दूसरी चीज जो थी उसमें घुसने लग जाओ अगर आपके पास टाइम है तो, ठीक है। हेलो हेलो भैया, मेरा डाउट है ऑफ कैंपस कैसे अप्लाई करें। मतलब मैंने अमेजोन डॉट जॉब्स में इतनी सारी एप्लीकेशन दी है, इंटर्नशिप, प्लेसमेंट्स, रेफरल्स दिए, मतलब इतना रिस्पांस नहीं आता, तो उसके लिए कैसे और अच्छा करें। देखो बेसिकली होता है कि यार आपके पास सबसे पहले तो जैसे मैंने आपको बताया कि आपका लिंक्डइन है, आपके रेफरल्स हैं, और लिंक्डइन है, रेफरल्स हैं, देन कंपनीज के खुद के करियर पेज होते हैं जहां पर आपको पूरे टाइम अप्लाई करते रहना है। और अगर आपको लग रहा है कि आपके पास रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, तो होता क्या है एट टाइम्स कंपनीज ना कई बार आपको वापस रिप्लाई नहीं कर रही होती है। कई बार कंपनीज के पास हो सकता है एचआर इतना अच्छे तरीके से ना हो, मेंटेन ना हो रहा हो, या फिर जो शीट बनती है, एक शीट बनती है हर कंपनी के अंदर, या तो कोई पोर्टल होता है जहाँ पर एम्प्लॉयज के रेफरल्स आ रहे होते हैं या फिर एम्प्लॉयज के सबमिशन आ रहे होते हैं एप्लीकेशन के, उस पोर्टल में होता है, या फिर एक शीट होती है जिसके ऊपर वो आ रहे होते हैं, तो उस शीट को मैनेज करने वाला या फिर उस पोर्टल को मैनेज करने वाला कोई डेडिकेटेड बंदा चाहिए होता है। कई बार कंपनीज के अंदर वो नहीं होता है, ठीक है, आपकी बड़ी एमएनसीज के अंदर होते हैं, छोटे स्टार्टअप्स वगैरह के अंदर नहीं होते हैं वो लोग। तो अगर आप लोगों को नहीं चुना जाता है तो आप लोगों को कई बार रिप्लाई भी नहीं मिलता है, ऐसा होता है, और वो बहुत ही फ्रस्ट्रेटिंग चीज होती है, क्योंकि आपके पास आप वेट करते हो हफ्ते, 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन, उसके बाद आप उनको मेल करते हो, मेल के भी रिप्लाई नहीं आते हैं कई बार, तो ऐसा होता है। और अगर ऐसा हो रहा है तो, अगर बहुत ज्यादा ऐसा हो रहा है तो आई थिंक आपको अपने रेज्यूमे को स्ट्रॉन्ग करने की जरूरत है वहां पे। रिज्यूमे कुछ ऐसे होते हैं जिनको देखते ही लगता है पहले 5 सेकंड के अंदर ही कि हाँ यार इसको तो बुलाना ही है, इससे तो बात करनी पड़ेगी, इस टाइप के रिज्यूमेस होते हैं। और कुछ रिज्यूमेस ऐसे होते हैं जिनको देख लो यार, उसको फिर 1 मिनट तक भी देखते रहोगे तो भी मन नहीं करता कि यार इसको बुलाना चाहिए, ठीक है। अगर शुरुआत के 5 सेकंड में ऐसा होता है, ऐसा एक कहीं पढ़ा भी था मैंने कि शुरुआत के 5 सेकंड में अगर आपको नहीं लगाना तो बंदे को बंदा नहीं है इसका मतलब इस काबिल। और मुझे पहले लगता था कि यार ये ऐसी बात कर रहे हैं कि 5 सेकंड में कैसे जज कर लोगे किसी को तुम, लेकिन ऐसा मैंने खुद फिर जब एक्सपीरियंस किया तो हाँ ऐसा होता है। आप बैठ के बैठे रहो उसको, फिर अगर वो शुरुआत के 5 सेकंड में पसंद नहीं आया तो अगले 1 मिनट तक भी पसंद नहीं आएगा, उसके अंदर आप अच्छा ही ढूंढने का ट्राई करते हो। जब भी मैंने जितने भी इंटरव्यू या जितने भी रेज्यूमे शॉर्टलिस्ट करता हूँ, मैं हमेशा ट्राई करता हूँ कि इस बंदे को सक्सेस करा के मानू, ठीक है। मैं ऐसी चीजें ढूंढता हूँ कि आप लोगों को मैं हाँ करवा के मानू, ठीक है, आप लोगों को सिलेक्ट करना, ये हर हर बंदे का यही मकसद होता है यार, हर इंटरव्यू क्यों बैठा आपको, ताकि वो कंपनीज में आप उनके आओ, ये नहीं कि आप ना हो। तो आप लोगों को ऐसी चीजें उन्हें देनी है, आप लोगों को ऐसे उनको ऑप्शंस देने हैं जिससे कि आप उनके कंपनीज में आने लगे, तो अपने रेज्यूमे को अच्छा इंप्रूव करो और
हेलो भैया, मैं अभी 10th क्लास में हूँ और मैंने 10th क्लास जब स्टार्ट हुई थी मैंने कोडिंग पाइथन सीखना स्टार्ट किया था और फिर उसके बाद मैंने एक अपनी ऑर्गेनाइजेशन भी स्टार्ट की। तो मैं अपनी जैसे इनको स्टार्ट करा तो मैं अपनी पढ़ाई बिल्कुल मेरी साइड हो जाती थी, मैं इन दोनों चीज़ों को पैरेलली कैसे चलाऊँ? ठीक है, तो आपने बताया थिंक आप 11th में हो या 10th में हो? नहीं भैया, 10th में। ओके, 10th में हो आप। तो 10th के अंदर सबसे पहले तो अगेन वही चीज आ जाती है ना, यहाँ पर हमारे यहाँ पे ये कंसेप्ट होता है कि आप लोगों को साइंस लेनी है, देन आप लोगों को प्रोग्रामिंग करनी है, राइट? नहीं तो आप कॉमर्स लो तब आप प्रोग्रामिंग करो, ठीक है? और ये दोनों ही लेने के लिए आपके पास स्कूल अच्छा होना चाहिए, स्कूल के अंदर परसेंटेज अच्छी होनी चाहिए, तभी आप लोगों को ये चीज मिलती है, राइट? तो अगेन वही, आप लोगों को प्रोग्रामिंग से ज्यादा आप फिलहाल आप पेरेंट्स भी बोलने आते हैं, हर कोई ये बोलने आता है कि अपने 10th पर फोकस करो, ठीक है? अपने बोर्ड्स पर फोकस करो, और ये चीज़ बहुत ही अच्छी चीज़ नहीं है, ठीक है? किसी भी अगर ग्रोइंग नेशन के नेशन वाइड बात करें तो ऐसे हमारी कंट्री को तो सबसे ज़्यादा ये करना चाहिए यार कि कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग को आप लोगों के सिलेबस के अंदर जस्ट लाइक मैथ साइंस इंक्लूड करना चाहिए बहुत ही स्टार्टिंग से। जैसे आप लोगों को इंग्लिश और वो पढ़ा रहे हैं ना, वैसे ही प्रोग्रामिंग लैंग्वेज भी स्टार्ट कर देनी चाहिए, क्योंकि ये इतना ज़्यादा ब्रॉड कर देता है माइंड को। आप ऐसी ऐसी चीजें सोचने जाते हो, आप ऐसे ऐसे सॉल्यूशन देने लग जाते हो जो कि नॉर्मल इंसान नहीं दे सकता है, ठीक है? नॉर्मल इंसान मतलब जिसने प्रोग्रामिंग नहीं करी है। यहाँ पर आप लोगों से पूछा जाएगा, ठीक है, ये रोड बनाना है, मैं सिविल इंजीनियर्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है, ये रोड बनाना है कैसे बनाओगे? तो सिविल इंजीनियर जो नॉर्मल जिसने प्रोग्रामिंग नहीं करी वो सोचेगा ठीक है ये रोड बनाना है इस तरीके से बन जाएगा। जिसने प्रोग्रामिंग करी होगी वो ये सोचेगा कि इस मौसम के हिसाब से कैसा बनाना है, अगर ज्यादा वो आया तो कैसा बनेगा, ज्यादा ट्रैफिक आया तब कैसा बनेगा, ठीक है? हर चीज को वो सोचता है। मतलब प्रोग्रामिंग जब आप करते हो ना तो प्रॉब्लम को सॉल्व करने के मल्टीपल एस्पेक्ट आप सोचने आते हो, और उस प्रॉब्लम के आंसर से भी मल्टीपल और जो चीजें क्रीप इन कर सकते हैं, जो लूप होल्स कर सकते हैं, वो चीजें आप सोचने आते हो, ठीक है? तो यहाँ तो मैं थोड़ा भटक गया। तो आप लोग, आपका क्वेश्चन जो है कि किस चीज को ज्यादा करना चाहिए, तो आई थिंक मैं भी वही बोलूंगा यहाँ पे कि प्रोग्रामिंग को साइड बाय साइड करते रहो अपना, ठीक है? और डेली का अगर आप 1 घंटा भी देते हो ना अपने पाइथन को तो भी बहुत है, बहुत है, ठीक है? प्रोग्रामिंग ज्यादा टाइम आपसे डिमांड नहीं करता है प्रोग्रामिंग, लेकिन कंसिस्टेंसी आपसे डिमांड करता है। अगर आपने प्रोग्रामिंग के अंदर कंसिस्टेंसी मेंटेन नहीं की तो आप बहुत जल्दी पीछे छूटने लग जाओगे। तो कंसिस्टेंसी रखो, ज्यादा टाइम मत भी दो, 1 घंटा भी आप दे रहे हो तो भी सफिशियंट है, बस कंसिस्टेंटली आपको पाइथन करते रहना है, जो भी आप प्रोग्रामिंग कर रहे हो या कोई और भी लैंग्वेज, और सक्सेसफुल आप हो जाओगे, ठीक है? आपको बस डेली लेकिन इनपुट डालना उसके अंदर। आपको टाइम नहीं मिल रहा है तो आप कॉलेज में भैया मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर हम बीएससी का क्वेश्चन करते हैं तो उसमें मतलब कितने क्वेश्चन करें कि हमें कंफर्म हो जाए कि ये जो पर्टिकुलर टॉपिक है वो हमें आ चुका है, या फिर मतलब हमें ये पता क्या चलेगा कि हमने कोई भी टॉपिक पढ़ा कि वो हमें आ गया है, मतलब ये फिर ठीक है। तो जैसा मैं करता हूँ, ये क्वेश्चन काफी अच्छा है कि कोई चीज हम पढ़े आ रहे हैं लेकिन पता क्या चले कि ठीक है अब पढ़ चुके हैं, अब आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है? अब ये चीज हमें समझ में आ चुकी है, अब आगे बढ़ जाते हैं, ये क्वेश्चन है। तो इसके लिए सबसे अच्छी चीज जो है वो ये कि आपको उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं, ठीक है? क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं, मतलब कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने का ट्राई करना है। अगर वो आपसे उसके इजी क्वेश्चन हो जा रहे हैं, ठीक है, तो इसका मतलब आप लोगों ने वो कंसेप्ट एक बार देख लिया है। अगर आपसे उसके मीडियम क्वेश्चन हो जा रहे हैं तो इसका मतलब आप कंसेप्ट को आपकी डीप नॉलेज है। अगर आपसे हार्ड क्वेश्चन भी हो जा रहे हैं तो इसका मतलब आपको और भी कंसेप्ट की नॉलेज हो गई है साइड बाय साइड, जिसकी वजह से आप वो वाला क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हो। तो वही है कि अपना जो भी जो आपने थ्योरी आपने जो सीखी है उसको प्रैक्टिकल यूज में लेके आओ। प्रैक्टिकल यूज में कैसे लेके आओगे? कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने का ट्राई करो। आप मैथ करते हो, टॉपिक पढ़ते हो, देन आप उसके एंड के अंदर एक्सरसाइज के क्वेश्चन सॉल्व करते हो, तभी तो आपको पता चलता है हां मैं सीख चुका हूं चीजें। तो ये ट्राई करो क्वेश्चन सॉल्व। हेलो भैया, गाइस Can I ask? I think it's time. I'm sorry, Viswas, but I think it's time. There's a form in the chat where you could send us our questions. We could forward it to Sir. He could maybe use it for his video content later on, because it's more than an hour and we should wrap up now. I hope no one minds that. Please use the form in the chat box. Anuj, आप अपने mail ID share कर सकते हो ताकि आपको कोई अगर doubt हो तो पूछ सके। वैसे तो मैं शेयर करता रहता हूँ, उसको शेयर कर रखी है मैंने, अनुज भैया ऑफिशियल, एक बार मैं कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। हाँ, आप प्लीज दे दीजिए सर। वैसे तो काफी सारे और काफी अच्छे क्वेश्चंस 10th क्लास से लेके फाइनल ईयर तक सबने
पूछ लिए, काफी वैरायटी, काफी अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस आपने आंसर किए. थैंक यू सो मच. ओवर द माइक टू ब्रेन कृष्ण फॉर अ वोट ऑफ थैंक्स. ये है अनुज जी, यू कैन क्वेश्चन हियर अगर आपको लगता है कोई क्वेश्चन है भैया. एक लास्ट में वहां पे अगर आप देखो तो एक सेकंड पूछ सकते हैं. इस फॉर्म के अंदर जो इन्होंने दिया है काफी सही इनिशिएटिव है, इसके अंदर आप क्वेश्चन डाल सकते हो तो एक जगह कोलेट हो जाएंगे, तो मेरे लिए भी ज्यादा इजी होगा क्वेश्चंस को देखना और उसके बाद उनको आंसर करना, राइट. बाकी आप ईमेल भी कर सकते हो क्वेश्चंस को, तो मैं ज्यादा से ज्यादा ट्राई करता हूँ जब भी मुझे कुछ क्वेश्चंस मिलते हैं. एक्चुअली मेरा डे का एक आवर डेडिकेटेड होता है लोगों के क्वेश्चंस के आंसर सॉल्व करने, तो वहां पर मैं बता सकता हूँ. अच्छा पीयूष, यू आर सेइंग. या भैया, एक्चुअली मैं अभी 12th में हूँ. अमेज़ॉन में 12th ग्रेड से इंटर्नशिप हो सकता है क्योंकि मेरा अब्रॉड जाना है, एंड द मेन क्राइटेरिया इज इंटर्नशिप इन अ बिग टेकी कंपनी. गॉट इट. 12th से यार आई एम नॉट श्योर कि 12th से ही आप लोगों को इंटर्नशिप्स वो देते हैं कि नहीं. आई कैन आस्क सम एचआर कि ऐसा होता है कि नहीं, आई एम नॉट रियली श्योर. ठीक है. Thank you. I'd like to express my heartfelt gratitude to our principal, Professor John Verghese, for giving us this opportunity to organize such an enlightening lecture. I would like to thank our staff members for their overwhelming support and guidance. Most importantly, I'd like to thank each one of you, without whom the event would not have been possible. We would like the participants to join us in all our future events, which we promise are going to be equally exciting. To never miss out on future events, make sure to follow us on our social media handles here in the chat box. It would mean a lot to us if you take some time and fill the feedback form given in the chat box so that we can improve with each passing talk. We would now conclude the lecture. Best wishes, everyone. Stay safe. Thank you. Great. बढ़िया, काफी सही सेशन रहा ये और काफी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस भी आए. अगेन लास्ट में मैं यही बोलना चाहूंगा कि जो टॉप थ्री थिंग्स आप यहाँ से लेके जा सकते हो डिसीजन लेने में ज्यादा टाइम वेस्ट ना करो, बस कर डालो. ठीक है. ग्रेट ग्रेट. हैव अ गुड डे और स्टे सेफ. सर, वी वुड रिक्वेस्ट यू टू काइंडली स्टे बैक फॉर द सोसाइटी फोटोग्राफ विद द काउंसिल मेंबर. Had a great time with you in the session. So once all the participants leave after filling the feedback form, we would love to have a group photograph with you. Okay. Trisha, I think you can remove the participants, like all those who are exclusive of the society, so that we can take the picture with sir. Bronya, you can do the same so that there's no time constraint. All the participants, please fill the feedback form. You can leave the meeting. Thank you. This is not fine.